السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، عربي زبان كتنی چیزوں میں ڈیوائیڈ ہوتی ہے، کسی کو پتہ ہے؟ نحو ابھی خاص طور پہ نحو میں نہیں، صرف نحو میں دو چیزوں میں ڈیوائیڈ ہوتی ہے. نہیں، دو چیزوں میں ڈیوائیڈ ہوتی ہے. کتنی چیزوں میں ڈیوائیڈ ہوتی ہے؟ دو. سب سے پہلا ہوتا ہے الکلمہ. کیا یہ الکلمہ مطلب؟ الکلمہ مطلب ایک لفظ، ایک لفظ مفرد. ٹھیک ہے، کوئی بھی لفظ اٹھا لیں. الکتاب، یہ کیا ہے؟ محمد فی اہل، یہ سب کیا ہیں؟ ایک ایک لفظ ہے نا، تو یہ ایک لفظ کی کیٹیگری میں آئے گا. ٹھیک ہے، ہر زبان میں تقریباً یہی دو چیزیں ہوتی ہیں، یا تو وہ ایک لفظ ہوتا ہے یا پھر ایک سینٹینس ہوتا ہے. ٹھیک ہے، یہ ہے سینٹینس الکلام، جملہ، اور وہ ہے ایک لفظ مفرد. ٹھیک ہے، سمجھ میں آ رہے پیچھے والوں کو؟ اب یہ لفظ جو ہے، اس کی کتنی کیٹیگریاں ہوتی ہیں؟ کون کون سی؟ اسم، فعل اور حرف. سمجھ میں آیا؟ ایک لفظ ہے، کوئی بھی عربی زبان میں، عربی زبان میں آپ دیکھ رہے ہیں ایک لفظ ہے، وہ ان تین کیٹیگری میں سے ہوگا ہمیشہ. یا تو وہ اسم ہوگا، یا پھر فعل ہوگا، یا پھر حرف ہوگا. اسم کی مثال، کیا ہے؟ اس میں استفہام. آپ لوگ تھوڑا سا پڑھ چکے ہیں، تو ایک لفظ، ایک نام تو آپ لوگ کو پتا ہے، محمد، زید، خالد. ٹھیک ہے، اس میں اسماء استفہام پڑھ چکے ہیں آپ لوگ، جیسے میں نے ابھی بتایا تھا اینا. ٹھیک ہے، ما، من. ٹھیک ہے، اسماء استفہام. اور کون سے اسماء کی کیٹیگری ہوتی ہے؟ ابھی میں صرف کیٹیگری بتا رہا ہوں. اسم آپ لوگ کو پتا ہے کیا ہوتا ہے، زید، خالد، یہ سب پتا ہے. ٹھیک ہے، کیٹیگریز کون کون سی ہوتی ہیں بڑی بڑی؟ ایک اس میں عالم لکھ دیتے ہیں، عالم. اس میں اشارہ، احسنت. اشارہ، اس میں موصولہ، احسنت. ٹھیک ہے، یہ سارے اسما کی کیٹیگری ہے. ٹھیک ہے، یہ سارے کیا ہیں؟ اسما کی کیٹیگری ہے. دوسری کیٹیگری آتی ہے ہماری فعل کی. فعل میں کیا تین چیزیں آتی ہیں؟ ہاں جی، کیا کیٹیگری ہوتی ہے فعل کی؟ فعل ماضی، مضارع، امر. یہ پتہ ہے تینوں سب کو؟ سب کو پتہ ہے؟ یہ سب کو پتہ ہے فعل کی کتنی کیٹیگری ہوتی ہے؟ کون کون سی؟ فعل ماضی، فعل مضارع، فعل امر. تیسرا کیا بتایا تھا ہم نے؟ حرف. حرف کی کون کون سی کیٹیگری ہوتی ہے؟ حروف جر اور حروف استفہام اور حروف نداء. ٹھیک ہے، یہ سب چلتے رہے. صحیح ہے، یہ تینوں کیٹیگری سمجھ میں آ گئی؟ نہیں، مشبہ بالفعل حرف نہیں ہے. ٹھیک ہے، مشبہ بالفعل میں نے بتایا تھا فی، یہ حرف ہے، اور ہمارے ساتھ کہتے فی فی المسجد، ہمارے ساتھ فی المسجد. یہ ہے دونوں ملا کے، حرف اور اسم دونوں ملا کے کیا بنتا ہے؟ شبہ جملہ. دونوں ملا کے کیا بنتا ہے؟ شبہ جملہ. ٹھیک ہے، اس کو ابھی چھوڑ دیں، اس کو ابھی بیچ میں نہ لے کر آئیں. مین کیٹیگریز یہ ساری ہیں. ٹھیک ہے، یہ تین مین کیٹیگری ہیں. سب کو پتہ چل گیا، سمجھ میں آ گیا؟ ٹھیک ہے، یہ ہے ایک کلمہ. اب میں بولا ایک کلمے میں یہ بھی ہو سکتا ہے اینا، یہ بھی ایک کلمہ ہے. ٹھیک ہے، ایک کلمے میں محمد، ایک کلمے میں ہذا، ایک کلمے میں الذی. ٹھیک ہے، اسی طرح ایک کلمے میں ضرب. ٹھیک ہے، یضرب، اضرب. ٹھیک ہے، اسی طرح فی استفہام میں، ندا میں، یا. یہ سارے کیا ہیں؟ یہ سارے کیا ہیں؟ یہ سارے کیا ہیں؟
एक कलमा लफ्ज मुफरद हर्फ नहीं है, ये हर्फ नहीं है, ठीक है, ये सारे क्या हैं, एक सिंगल कलमा, ठीक है, एक सिंगल कलमा जब आ रहा है वो सारा उस कैटेगरी में आ रहा है, ठीक है, वो कैटेगरी समझ में आ गई, सबको समझ में आ गई, पीछे जो बातें कर रहे हैं उनको भी समझ में आ गई, मैं आप लोगों की वजह से ये पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। अब आ जाए कलमा अल कलाम पे, कलाम क्या है, जुमला मुफीदा, मुफीदा मतलब फायदे वाला, जिससे कोई फायदा हासिल हो रहा हो, ठीक है। कोई भी ऐसा सेंटेंस जब मैं बोल रहा हूँ आप लोग को पहली दफा में पूरा समझ में आ गया, तो इसका मतलब ये किस कैटेगरी में आता है, जुमला मुफीदा में आता है। जुमले की कितनी एक अकसाम है, हाँ अहसंत, ये जुमला है, ठीक है, जुमला इस्मिया और फेलिया, ठीक है। जुमला में दो चीजें हैं, आप कहीं भी देखेंगे अरबी जबान में कोई भी जुमला है, ये दो में से एक होगा, तो क्या हो सकता है, या तो इस्मिया हो सकता है या फिर फेलिया होता है। अगर ये इस्मिया है तो इसमें क्या होगा, दो, इसके अब दो रुकन है, ठीक है, अभी तक मैं आपको सिर्फ मिसालें दे रहा था, ये जुमला इस्मिया के दो रुकन होंगे, हमेशा जुमला इस्मिया है, आपको खुद पता है कि इसमें दो चीजें मुझे ढूंढनी है, क्या दो चीजें, मुब्तदा और खबर, ठीक है, ये दो चीजें जब तक नहीं होंगी तब तक जुमला इस्मिया मुकम्मल नहीं होगा, ठीक है। जुमला फेलिया क्या दो तीन चीजें होती हैं इसमें, हाँ फेल फाइल और मफ़ऊल, कभी कभार होता है, इसको ब्रैकेट में कर लें, ठीक है, मफ़ऊल इतना ज्यादा जरूरी नहीं, लेकिन जहां फेल है वहां फाइल होना लाजमी है, ठीक है। जुमला इस्मिया में फेल होना लाजमी है और फेल में फाइल होना लाजमी है, ये सब समझ में आ गया। अब जब भी आप कोई भी चीज पढ़ रहे ना, वो इन चीजों में से कहीं एक है। अभी हमारा दर्स किस बारे में था, कौन से फेल के बारे में, देखा ये नहीं पता, फेल माजी, फेल माजी के बारे में था। फेल माजी जब भी आएगा, फेल माजी की मिसालें क्या है, अभी आप फेल माजी को देखें, ये पूरा चार्ट आ गया आपके सामने, अब आप दिमाग में रखें आज जो हमारा अभी जो दर्स चल रहा है वो किस बारे में चल रहा है, कलिमा में, एक लफ्ज में, फेल में, फेल माजी। फेल माजी किसको कहते हैं, पास्ट टेंस को, ठीक है। कोई एक मिसाल दें फेल माजी की, ज़रबा, ठीक है। अब हमारा दर्स क्या है, वो ये बताना चाह रहा है कि ज़रबा के बाद, अब ये फेल है, फेल में हमें क्या चाहिए होता है, अब आगे आ जाइए, एक लफ्ज से निकल जाए आप, ठीक है, अब हमें क्योंकि आगे बढ़ना है, अब जुमले पे आ जाए, तो फेल ये जुमले में क्या दो चीजें होनी चाहिए, फेल और फाइल होना चाहिए, ठीक है। तो ये ज़रबा में फाइल होना लाजमी है, ठीक है। अब वो ये हमें बता रहा है आज के दर्स में कि फाइल कहाँ कहाँ आपको मिल सकता है, ठीक है। तो फाइल की यहाँ जो आज अभी हम पढ़े इसमें चार कैटेगरी है, कौन कौन सी कैटेगरी है, चार नहीं, फेल माजी की अभी हम जो दर्स पढ़ रहे हैं, हम क्या पढ़ रहे हैं, जब फेल माजी आया, अब ये फेल माजी मुझे किसी एक गायब के लिए इस्तेमाल करना है, गायब मुदक्कर के लिए, तो मैं क्या बोलूंगा उसमें, ज़रबा बोलूंगा, ठीक है, ये हो गया हमारा ज़रबा, सही है, ज़रबा हो गया हमारा, एक मुदक्कर गायब के लिए, ठीक है। गायब इसका मतलब आप इसमें दिमाग में रख लें, जहां भी ज़रब आएगा वहां ब्रैकेट में हुआ होगा, ठीक है, ये फाइल है, जहां भी ज़रब आएगा आपसे पूछा जाएगा फाइल किधर है, तो आप बोलेंगे ज़मीर मुस्ततिर तकदीर हुआ, ज़मीर है मुस्ततिर यानी के छुपी हुई है, और इसकी तकदीर क्या है, क्या है क्या है? वो ज़मीर हुआ, हुआ का मतलब वो एक मुदक्कर, हुआ में तीन चीजें आती हैं, हाँ हुआ में तीन चीजें आती हैं, क्या क्या तीन चीजें आती हैं, वो में हम जब बोलते हैं वो, तो इसमें तीन चीजें आती हैं, क्या क्या तीन फायदे देता है, एक तो वाहिद के बारे में बात हो रही है, वो एक शख्स है, ठीक है, जब हम ज्यादा होंगे तो हम वो नहीं बोलेंगे, ठीक है, वो एक मुदक्कर गायब, एक मुदक्कर गायब, ये तीन चीजें हैं हुआ के अंदर, ठीक है। जब हम बोलेंगे ज़रबा, इसमें होगा हुआ मौजूद होगा अंदर, ठीक है, जिसका मतलब होगा वो एक मतलब गायब, एक मुदक्कर, ये तीन चीजें, गायब, एक मुदक्कर,
गायब, एक मुदक्कर, ठीक है। ये तीनों चीजें इसके अंदर होती हैं, हुआ के अंदर। अच्छा, अब मुझे इस्तेमाल करना है ये यही चीजें एक मुअन्नस के लिए, तो मैं किस तरह इस्तेमाल करूंगा? वाराबत, ता आ जाएगा सुकून के साथ, ठीक है, ता आ जाएगा सुकून के साथ, ठीक है। अब मुझे ये किसके लिए है? हाँ, इसकी जमीर क्या होगी? ही, ठीक है। क्या आ गया? गायब, एक मुअन्नस, ठीक है। अब मुझे ये इस्तेमाल किसके लिए करना है? आप एक मुज़क्कर के लिए क्या करूंगा? अहसन, दौरा बिता जबर के साथ, ठीक है। तो इसमें क्या हो जाएगा, इसकी तकदीर क्या हो जाएगी? अंत, अहसनती, अंत, ठीक है। अंत में क्या आती है चीजें? हाजिर, हाजिर वाहिद मुखातिब, अहसन, हाजिर वाहिद मुज़क्कर, हाजिर में मुखातिब आ गया ना, या इसको हाजिर कर लें या फिर मुखातिब कर लें, जो चाहें, ठीक है। अच्छा, अब और क्या रहेगा हमारे साथ? आप एक मोनस, क्या होगा? वरबती, ता के नीचे जेर आ जाएगा, इसका तकदीर क्या होगी? एंती, ठीक है, नीचे जेर आ गया। इसमें क्या तीन चीजें आएंगी? हाजिर, मोनस, वाहिद, हाजिर वाहिद मोनस, ठीक है। और एक और ता कौन सी रह गई हमारी? तू, हाँ, तू किसके लिए आएगा? मुतकल्लिम के लिए तू, ठीक है, पेश होगा। इसकी तकदीर क्या होगी? अना, अहसन, क्या तीन चीजें आएंगी बस इसमें? ये जो आप अपने लिए, ठीक है, ये मेरे अपने लिए, मैं, सही है। तो इसमें हाजिर तो है, हाजिर ही होता है, तभी मैं बोलते हैं। मुज़क्कर मुअन्नस दोनों के लिए इस्तेमाल होगा, ये मुज़क्कर और मुअन्नस दोनों के लिए इस्तेमाल होगा, ठीक है भाई। ये चार्ट आपने दिमाग में रखना है हमेशा, जब भी कोई दर्स शुरू करें सबसे पहले ये चार्ट में रखें कि हम पढ़ किस बारे में रहे, ठीक है। अभी हम किस बारे में पढ़ रहे हैं? हाँ, एक कलमे में फ़ेल माजी, ठीक है। अब जुमले पे आ जाए क्योंकि हमें फ़ाइल की तलाश है, ये अभी हम फ़ाइल के बारे में बेसिकली इसके बारे में पढ़े हम लोग, ठीक है, फ़ाइल के बारे में। तो एक, लेकिन एक जुमले में क्या, एक कलमे में क्या होगा? फ़ेल माजी होगा और हमने इसका फ़ाइल तलाश करना है, तो इसमें हमें ता से हमें फ़ाइल पता चल जाएगा। समझ में आ गया दर्स? बस ये है, ठीक है। अब इसके बाद जो जो आप लोग पढ़ते रहेंगे, अगर इसको दिमाग में रख के पढ़ते रहेंगे तो आपको पता चलता रहेगा कि हम कहाँ पढ़ रहे हैं और क्या बात होने जा रही है, ठीक है, सही है, समझ में आ गया। अच्छा, अब थोड़ी सी और चीजें रह गई थी लेकिन वो बस टाइम खत्म हो गया। मुब्तदा और खबर, मुब्तदा का एराब क्या होता है? हमेशा मरफू। खबर की एराबी हालत क्या होती है? हमेशा मरफू। फ़ेल की अराबी हालत क्या होती है? हाँ, फ़ेल जो होता है वो फ़ेल माजी जो है खासतौर पे वो सुमाई कहलाता है, यानी कि वो अरब से इसी तरह सुना गया, ठीक है, मबनी ही होते हैं, ठीक है। और फ़ेल मुबारक जो होता है वो फिर मुअरब हो जाता है चंद हालात में, ठीक है, समझ में। और इसम तो मुअरब ही रहता है सिवाय चंद अस्मा के जो आप लोग पढ़ चुके हैं, ठीक है। हाँ, हर्फ सारे मबनी होते हैं, ठीक है, समझ में आ गया। फ़ेल मुज़ारे में कुछ हालात मुअरब होती हैं और इसमें मबनी भी होती हैं, ठीक है, समझ में आ गया। बस इसको दिमाग में रख के आप लोग आगे दर्स शुरू करते रहे इंशाल्लाह, ठीक है। सुभान रब्बिक रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन व अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. كم بوجت أملك؟ كون ستمرين به؟ هم؟
तमरीन 44 या 45 सेकंड पॉइंट था। चले पढ़े, कौन पढ़ेगा? पढ़े कम आयतम सूरतिन नबई हफिजत मरियम। कम आयतम मिन सूरतिन नबई हफिजत मरियम। कम कितनी आयतें सूरह नबा की मरियम ने याद की? मरियम ने कितनी आयतें सूरह नबा की याद की? ठीक है, हाँ एराब कर सकते हैं जल्दी जल्दी। कम कम क्या ये एराब? इसमें इस्तेफ़ाम ठीक है। आयतन मफ़ूल आयतन सूरह नबाई आयतन क्या है? मफ़ूल नहीं नहीं इसमें इसमें कौन सा इसमें? हाँ अच्छा, कम जो है बेसिकली मैंने बताया था पिछले क्लास में भी, ये इसमें इस्तेफ़ाम का जो एराब होता है वो जुमले के हिसाब से होता है। ठीक है, तो इसका पहले जवाब निकालते हैं। इसका जवाब क्या है, किस चीज़ के बारे में पूछा जा रहा है? कितनी आयतें याद की? ठीक है, कितनी आयतें? इसका जवाब दें, कैसे जवाब देंगे इसका? हाँ शुरू से बताएं। हफ़िज़त 16 आयतन। ठीक है, हफ़िज़त मतलब याद की, वो पूछ रहे कितनी आयतें याद की, तो आप बताएंगे मरियम ने याद की, उसने या उसने उस एक मोहनस ने याद की 16 आयतन। अब पहले जुमले का जो इसका जवाब है उसका एराब कर लें। हफ़िज़त क्या है? फ़ेल माजी। फ़ाइल किधर है? ताय तानीस। ठीक है, 16 क्या है? मफ़ऊल भी अहसन। ठीक है, तो कम जो पूछा गया है वो हफ़िज़त तो जुमले में ही आ गया। ठीक है, इस्तेफ़ाम में ही आ गया। असल जो जवाब है वो हमारे क्या है? 16 आया, तो ये क्या है? मफ़ऊल भी। तो इसलिए कम जो ऊपर जो सवाल पूछा जा रहा है इसका एराब क्या होगा? मफ़ऊल भी। ठीक है, मफ़ऊल भी, लेकिन चूंकि ये इसमें इस्तेफ़ाम है और ये मबनी रहता है, आप लोगों ने शायद नहीं पढ़ा, इसकी एराब हालत ये रहेगी। ठीक है, लेकिन इसका एराब क्या होगा? मफ़ऊल भी। ठीक है, आयतन, अब आयतन क्या होगा? कम आयतन, कितनी आयतें? ठीक है, तो आयत की ये वजाहत हो रही है, ये तमीज़ कहलाता है, आप लोगों ने पढ़ा भाई? अच्छा चलो छोड़ो, इसको भी नहीं पढ़ा हुआ। आयतन बेसिकली ये उसकी वजाहत कर रहे हैं। ठीक है, कितनी आयतें? तो कितनी आयतें, तो वो उसकी वजाहत कर रहे हैं कि 16 आयतन, 16 आयतें। ठीक है, 16 सूरतें नहीं है, 16 पारे नहीं है, बल्कि 16 क्या है? आयतन है। ठीक है, इसमें ये जो कम है ये तो मबनी है, इसमें तो मफ़ऊल की हरकत नहीं देखेंगे, हरकत नहीं आएगी, हरकत नहीं आएगी, ये भाई आप लोग आगे पढ़ेंगे, मबनी है, इसकी अराबी हालत यही रहती है। ठीक है, असमा इस्तेफ़ाम सारे मबनी है तकरीबन, हाँ एक मफ़ऊल भी बनेगा। आयतन आप लोग आगे पढ़ेंगे, इसको तमीज़ कहते हैं। ठीक है, मिन सूरती जार मजरूर। ठीक है, जार और इसम मजरूर। النبأ سورة النبأ وهو مضاف والنبأ مضاف إليه ठीक है। حفظت فعل ماضي और مريم فاعل اسم فاعل हो गया। ठीक है, مريم حفظ किसने याद किया? مريم ने याद किया। ठीक है, हाँ अब इसका जुमला जवाब क्या था इसका? حفظت 16 عدد पढ़ी भी आप लोगों ने पढ़ी है, हाँ अब عدد किस तरह आती है? عدد किस तरह आती है? 16 अपोजिट होते हैं। ठीक है, सित्ता जो है वो मुदक्कर है, हम नहीं बोलेंगे सित्ता, नहीं बोलेंगे, क्यों नहीं बोलेंगे? क्योंकि आशरत जो है वो मौनस में है। ठीक है, तो सित्ता मुदक्कर रहेगा, आशरत वहाँ लगेंगे, वहाँ सिर्फ आशरा नहीं बोलेंगे बल्कि आशरत बोलेंगे। ठीक है, वहाँ ताय तानीस लगाएंगे। आयतन वापस उसकी वजाहत आ गई। ठीक है, हाँ तीसरा सवाल क्या है? आयतन वही होगा जो इसमें भी है, उसकी वजाहत है 16 क्या है? आयतें। ठीक है, तो 16 की वजाहत है आयतें, और ये वजाहत को ही अरबी में कहते हैं तमीज़, मतलब मैयस करना, किसी एक को मखसूस कर देना, मखसूस उसको कर देना कि 16 क्या है। ठीक है, अब मैं सिर्फ बोलूँगा उसने याद की 16, तो आपको पता चलेगा 16 क्या है। 16 पारे भी हो सकते हैं, 16 सूरतें भी हो सकती हैं। ठीक है, लेकिन वो जो एक चीज़ जो उसको मखसूस कर रही है 16 आयतें। ठीक है, हाँ सूरत जो है वो मुदाफ़ है और अन्नबई मुदाफ़ इलैह है। ठीक है, हाँ तीसरा सवाल क्या है? क्या वापस पढ़ें? क्यों मसमुल पढ़ा? नाम है उस रिसाले का जो आपने पढ़ा मरियम मक्तबती लाइब्रेरी में? लाइब्रेरी में। ठीक है, मक्तबा कहते हैं लाइब्रेरी को। मसमु क्या अराब होगा? मसमु क्या नाम है? क्या मबनी हुआ? आप लोगों ने मबनी नहीं पढ़ा हुआ ना? पढ़ा है? अच्छा, हाँ तो असमा इस्तेफाम किस में से होते हैं?
मबनी होते हैं, ठीक है, इसलिए उसकी अरबी हालत नहीं बदली हुई, सही है ना। मस्मु क्या है, इसका भी जवाब के एतबार से होगा, ठीक है। तो लेकिन यहाँ तो वाज़ह है क्या पूछा जा रहा है, मस्मु मा हादा, मा हादा, हाँ तो इसमें से क्या होगा एराब, मा हादा का एराब क्या होगा, एराब क्या होगा, एराब मबनी तो वो ठीक है, बाद में वो अलामत तो उसकी क्या होगी, पहला वो एराब क्या है, क्या मतलब मा हादा का एराब क्या है, ठीक है। तो मा है बेसिकली नकेरा, ठीक है, और इसे मैं मारिफा, मा हादा जैसे हम बोलते हैं मा हादा, ठीक है, तो इसका एराब होता है मा खबर होता है और हादा मुब्तदा होता है, ठीक है, मुब्तदा मौखर खबर मुकद्दम, तो यहाँ भी यही है, मस्मु इसम जो है वो मुब्तदा मौखर है और मा जो है वो खबर मुकद्दम है। इसका भी कैसे पता चलेगा, वैसे उसके जवाब से पता चलेगा, मस्मु इसका नाम क्या है, इसका जवाब कैसे देंगे, इस्मु या सिर्फ इस्मु मुहम्मदिन, ठीक है, सही है, या जो भी उसका नाम है, ठीक है, इस्मु यहाँ हमारा नाम क्या है, इस्लाम, सही है, तो हम क्या बोलेंगे, इस्मु इस्लाम, ठीक है। तो इस्म सबसे पहले क्या आ जाएगा, हाँ इस्मु हा भी बोलेंगे, चले इस्मु हा अगर बोल दिया हमने, इस्मु हल इस्लाम, ठीक है, तो क्या एराब होगा इस्मु हा का, इस्मु का जुमले के पहले आ रहा है इस्म है, मुब्तदा होगा, ठीक है, इसे मुब्तदा हो गया और जो नाम है वो क्या है, खबर है, ठीक है, इसीलिए तो यही चीज जो इसके सवाल है उसमें भी आएगी, इस्म बाद में आया तो इस्म क्या है, मुब्तदा मौखर हो गया, और जो नाम बताया जा रहा है वो इस्तिफ़ाम की जगह पर आ रहा है, समझ में आ रहा है आप लोगों को या नहीं आया समझ में, मैं इस, ठीक है, या मैं इस्मु हा जो भी आप कह लें, ठीक है, हम इसका जवाब निकालेंगे, जवाब क्या है इसका, मैं इस्मुल मजल्ला, चलो पूरे लिखते हैं, मैं इस्मुल मजल्ला, अल मजल्ला, ठीक है, हाँ जवाब क्या होगा इसमें, इसका इस्मु हा अल इस्लामु, ठीक है, इस्मु हा अल इस्लामु का एराब क्या होगा, मुब्तदा, क्यों मुब्तदा, क्योंकि शुरू में आ रहे हैं और शुरू में आ रहा है और इसे में इसम से जुमला शुरू हो रही है, तो जुमला कौन सा होगा, जुमला इस्मिया होगा, ठीक है, अब जुमला इस्मिया में दो चीज़ें क्या होती हैं, मुब्तदा और खबर, ठीक है, अब हम देखेंगे इसमें से मुब्तदा कौन सा, इसमें से खबर कौन सा है, तो मुब्तदा कौन सा होगा, जो जुमले के शुरू में आ रहे हैं, ठीक है, वो मुब्तदा होगा, और जो इसके बारे में खबर दी जा रही है वो क्या होगी, वो खबर होगी, ठीक है, ये इसका बदल भी हो सकता है, ठीक है, लेकिन बेसिकली बताने का मकसद ये कि ये खबर है, और ये जो है बेसिकली ये माँ की जगह पर आ रहा है, ठीक है, माँ इस्म अल मजल्ला, तो इस्म है, इस्म तो इधर ही आ गया, और मजल्ले का नाम क्या है जो पूछा जा रहा है, वो इस्लाम है, ठीक है, तो ये खबर है, तो इसका भी ये भी क्या होगा, इसका एराब क्या होगा, खबर, और इसका एराब क्या होगा, मुब्तदा, समझ में आया, समझ में आया, मौखर का क्या मतलब होता है, जो बाद में आया, इसकी नॉर्मल हालत क्या होती है, कि मुब्तदा आगाज़ में आता है, मुब्तदा की नॉर्मल हालत क्या होती है, मुब्तदा आगाज़ में आता है, जैसे यहाँ आगाज़ में आए जुमले के, ठीक है, तो मुब्तदा हमेशा आगाज़ में आता है, लेकिन कुछ वजह ऐसी होती है कि उसको बाद में आना पड़ता है, ठीक है, तो यहाँ वो एक वजह है कि ये बाद में आया, और वजह क्या है, इस्तिफ़ाम, ठीक है, ये जो इस्तिफ़ाम है ये सदारत अल कलाम चाहता है, सही है, ये आगे आना चाहता है, कोई मसला नहीं, कोई मसला नहीं, हाँ मबनी की वजह से, ये अस्मा अस्मा इस्तिफ़ाम जो है ये हमेशा मबनी होते हैं, सारे अस्मा इस्तिफ़ाम सारे के सारे मबनी होते हैं, ठीक है, ऐना ऐना क्या होता है, ये हमेशा ऐना ही रहेगा, ऐनी नहीं होगा, ठीक है, इसी तरह मादा कम मता, सिर्फ एक है वो चेंज होगा, वो कौन सा है, कलम पढ़ चुके हैं, अहसंत अय्यू, ये अय्यू भी होगा, ये अय्या भी होगा, अय्या हम पढ़ चुके हैं, अय्या सूरतिन, ठीक है, तो ये सिर्फ एक इस्तिफ़ाम है जो मुअरब है, मुअरब, बाकी सारे मबनी हैं, ठीक है, नहीं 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 बहुत हैं, मैं मिसाल दे रहा था, ठीक है, इसमें इस्तिफ़ाम बहुत सारे हैं, और कौन सा इसमें इस्तिफ़ाम है, हल भी है, लेकिन हल क्या है, हर्फ इस्तिफ़ाम, हाँ हल और हमजा हर्फ इस्तिफ़ाम है, हल और हमजा हर्फ इस्तिफ़ाम है, अहादा तो ये क्या होगा, हर्फ है, सारे सारे इसम जो सारे जो इस्तिफ़ाम है वो इसम ही होते हैं सिवाय इन दो के, इस्तिफ़ाम जितने भी हैं वो सारे क्या हैं, इसम होते हैं सिवाय दो के, हर्फ, ठीक है, हाँ तो हमारे साथ क्या था, मस्मु मस्मुल मजल्लति अल्लती क़रअतहा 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 मरियमु, قرأتها مريم في المكتبة
हाँ मस्मू, क्या नाम है? तो क्या नाम था उसका मजल्ले का? हाँ तो इस्मुहा अल इस्लामु। दूसरा सवाल क्या है? भी आई ये लोग आते हैं, देखा ये आएगा ना आई वापस, तो यहाँ क्या है? भी भी आई ये अहसन जार मजरूर बा हर्फ जार, ये इसे मजरूर है इसलिए कसर आई है, ठीक है। भी आई ये, हाँ क्या है सवाल? भी आई ये लोग आते हैं, हाँ कौन से जमान में? बिल लोग आते हैं, हिया से शुरू होगा, हिया हिया बिल्लुगतिल इंग्लिशी है, ठीक है हिया से शुरू होगा ना। आप बताएंगे वो अरबी जबान में, ठीक है जमीर तो लगाएंगे, सही है वो अरबी जबान में, सही है। अगर इसकी जगह पे इसम होता भी आई ये लोग अलमजल्ला, मजल्ला किस जबान में था, तो हम उसकी जगह पे जमीर लगा सकते थे हिया बिल्लुगतिल, लेकिन यहाँ भी अगर जमीर आई है क्योंकि इससे पहले मजल्ला का जिक्र आ गया तो हम जमीर को नहीं हटाएंगे, ठीक है। हिया बिल्लुगतिल इंग्लिशी है, तो हिया क्या हो जाएगा? मुब्तदा हो जाएगा, और बिल्लुगतिल इंग्लिशी है हाँ जार व मजरूर शिफ जुमला खबर, जार मजरूर शिफ जुमला कहलाता है ना, जार मजरूर शिफ जुमला और ये खबर है। आप लोगों ने मेरे ख्याल से हम लोग कुछ आगे पीछे नहीं हो रहे, आप लोगों ने जितना पढ़ा हुआ है वो मुझे समझ में नहीं आ रहा, आप लोगों ने क्या क्या पढ़ा हुआ है। शायद आप लोग में से कुछ ज्यादा सवाल पूछ रहे हैं तो बाकी कंफ्यूज हो रहे हैं। अच्छा कुछ नए हैं कुछ पुराने? कुछ नए तो ये तो मुश्किल हो जाएगी, ये सब बताना पड़ेगा। हाँ क्या सवाल क्या था? शुभ जुमला जार मजरूर फिल क्या है हमारे साथ क्या है फी बिल लोगा बिल लोगा तिल इंजिलिजिया, ठीक है इन इंजिलिजी है कहाँ है काफ इंक्रीजी काफ है इंक्रीजी, ठीक है। हाँ तो जार मजरूर जो होता है ये हर्फ जर है और ये इसे मजरूर है, ये पता है सबको? हर्फ जर है और इसे मजरूर है, सबको पता है हर्फ जर और इसे मजरूर जो है ये एक लफ्ज नहीं होता, ये कितने लफ्ज हैं? दो लफ्ज हैं, ठीक है, क्योंकि इसमें बा अलग है, असल लफ्ज क्या है? अल्लुगा, ये असल लफ्ज है, ठीक है, बा इसमें ऐड हुआ है, ठीक है, तो ये दो लफ्ज हैं, सही है, और इसके मतलब भी अलग अलग होते हैं। बा किस मायने में आते हैं? के साथ के मायने में आता है, माँ के मायने में भी आता है, ठीक है, और अल्लुगा का अपना एक मतलब होता है, अल्लुगा का मतलब क्या होता है? जबान। दो लफ्ज आए तो ये एक लफ्ज नहीं रहा, लफ्ज मुफरत नहीं रहा बल्कि दो लफ्ज है, तो ये क्या बन गया? हाँ मुरक्कब बन गया, लेकिन बन गया जुमला है एक तरह से, ठीक है, या तो एक लफ्ज होता है या फिर जुमला होता है, ठीक है, ये एक लफ्ज नहीं है तो ये क्या है? जुमला है, ठीक है, अब हमें पता चल गया ये जुमला है, लेकिन ये जुमला मुफीदा नहीं है, मतलब ये वो जुमला नहीं है कि अगर हम सिर्फ बोलेंगे बिल लोगा तो इससे आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा, तो इसलिए इसको नाम दिया गया है शिफ जुमला। हाँ इससे बात कंप्लीट नहीं हो रही, ठीक है, शिफ जुमला, ठीक है, जुमले की शबाहत है इसमें, हाँ जुमले की शबाहत है इसमें, ठीक है, तो इसमें जुमले की शबाहत है तो लिहाजा इसको शिफ जुमला कहते हैं, और ये खबर की जगह पे आ जाता है, खबर की जगह पे बेसिकली आना चाहिए एक लफ्ज, ठीक है, जो आपका मायना पूरा कर दे, लेकिन वो एक लफ्ज की जगह पे कभी कभार पूरा जुमला आता है, लेकिन जुमला मुफीदा हो, आप लोग ने शायद पढ़ चुका होगा जुमला इस्मी आता है पूरा मुब्तदा खबर होगा, ये पूरा खबर है, ठीक है, या फिर जुमला फैली आता है, ठीक है, या फिर ये भी आ सकता है शिफ जुमला, क्यों ये आ सकता है? क्योंकि ये मायना पूरा कर देता है। आप इससे पहले कुछ लगाएं अल किताबु बिल लुगतिल इंग्लिजियती, ठीक है, बिल लुगतिल इंक्लीजिया, ठीक है, आपका जुमला पूरा हो गया। अल किताबु क्या है? मुब्तदा है। ये जार व मजरूर क्या है? हाँ शिबह जुमला खबर, ठीक है, शिबह जुमला खबर है, और ये क्या है? ये इसकी सिफत है बेसिकली, नात कहते हैं, सिफत भी कहते हैं, ठीक है, ये इसके बारे में बता रहे हैं कि ये लुगत जो है ये बेसिकली इंग्लिश लैंग्वेज है, ठीक है, लेकिन अगर ये नहीं भी हो तब भी आपका वहाँ जुमला मुकम्मल है। हाँ जार मजरूर जब भी आएगा वो शिबह जुमला कहलाएगा, ठीक है, समझ में आ गया? हाँ क्या आएगा इसके साथ? नहीं नहीं नहीं, हर्फ का कोई आराब नहीं होता, ठीक है, वो तो सिर्फ इस्म और मुब्तदा खबर ही होते हैं, इन अल्लाह गफूरुन, तो मुब्तदा को वो मंसूख कर देता है, ठीक है, उसका सिर्फ ये काम है, ठीक है, वो शिबह जुमला ये सिर्फ जार मजरूर में होता है और ज़र्फ़ में होता है, ठीक है, ज़र्फ़ में, ज़र्फ़ मकान या जमान जो होते हैं वो शिबह जुमला कहलाते हैं, ठीक है, शिबह जुमला या ज़र्फ़ जो है ये खबर बन सकता है, ठीक है।
अकेला हर्फ ही होता है, फी जो है वो हर्फ है, ठीक है, हरूफ में से। बेअय लुगतन हिया, इसका तर्जुमा कैसे बनेगा? किस जबान में है, किस जबान में है ये? अय के मतलब कौन सी, ठीक है, अय का मतलब कौन सी। हाँ बेअय लुगतन हिया, आखिरी सवाल क्या है? मन लैला, मन लैला। हाँ क्या अरबों का इसका मन इस्तफाम, हर्फ नहीं, हर्फ नहीं है, इसमें इस्तफाम, इसमें इस्तफाम, लैला लैला फ़ाइल है, फ़ाइल किधर है फिर? ये मुब्तदा है, हम पढ़ चुके थे इसम का वो कैसे होता है, ठीक है। मन लैला, लैला कौन है, ठीक है, लैला जो है मुब्तदा है, मन क्या है, खबर है, ठीक है। अब आगे आप इसका इसका जवाब किस तरह देंगे मन लैला का? हिया खादिमा, ठीक है, लैला की जगह पे क्या गया, हिया, तो वो मुब्तदा हो गया, हिया जुमले का आगाज है, तो वो मुब्तदा हो गया हिया। खादिमा क्या है, खबर है, खबर है, तो खादिमा जो है वो असल सवाल था जो पूछा जा रहा है। मन, मन क्या है, खादिमा, खादिमा थी या खादिमा तू, सवाल में खादिमा थी, क्यों थी? नहीं नहीं आप लोग कंफ्यूज हो रहे हैं। फ़ाइल, ये अभी जो हमारा दर्स था वो अफ़ाल के बारे में था, जब अफ़ाल आता है उसके आखिरी में ता आता है, तो वो होता है ता तू, खरज तू, दखल तू, दखल ता, खरज ता, ठीक है, वो अफ़ाल में है। ये खादिमा, ये तो उसका खादिमा है, मतलब ये खादिमा जैसे उर्दू में बोलते हैं खादिमा, उसके आखिरी में ता गोल ता आती है, ठीक है। या खादिम कहते हैं मेल खिदमत करने वाले को, और खादिमा फीमेल खिदमत करने वाली को, ठीक है, खादिमा मोनस के लिए। हाँ तो खादिमा के क्या आएगा आखिर में? मैं पूछ रहा हूँ भी क्या आएगा, मैंने नहीं बोला कसर आएगा, हाँ रफा आएगा, क्यों? वो खबर है, खबर है, खबर है, हाँ ही खादिमतु, ही मुब्तदा और खादिमतु खबर, तो ही खादिमतु, ठीक है, या ही खादिमतुन, ठीक है, अगर हम बोलेंगे ही खादिमा तो ही खादिमतु, समझ में आया ये भी नहीं समझ में आ गया, चलें बस यहाँ तक। नहव का क्या मतलब होता है, इसकी अरबी तारीफ यूं करते हैं, इल्मुन बी उसूलिन व कवायद, इल्मुन ऐसा इल्म जो उसूल और कवायद पर मबनी हो, यो रफ बिहा, इस इन उसूलों के जरिए पहचाना जाता है। अवाहिरुल कलिमात अल अरबिया, अरबी कलिमात का आखिरी लफ्ज, मिन हैसुल बिना ए वल एराब, कुछ अल्फाज होते हैं जिनके आखिर में अल एराब चेंज नहीं होता, मबनी जिसको कहते हैं, जैसे हाजा है लफ्ज, और कुछ है मौरब होते हैं उनके आखिर में चेंज होता रहता है। मिसाल देखें इसकी, जा हाजा, रई तो हाजा, मरर तो बिहाजा, इसके मुकाबले में देखें जा जईदन, रई तो जईदन, मरर तो बेजईदन, ये देखें जा मरर तो बिहाजा, जा अहाजा, रई तो हाजा, मरर तो बिहाजा, यहाँ ये फाइल बन रहा है, और फाइल क्या होता है, मरफू होता है जी, यहाँ मफूल भी ही बन रहा है, और यह मफूल भी ही क्या है, मंसूब होता है, यहाँ मजरूर बन रहा है हर्फ जर के साथ, और मजरूर जो है इसके नीचे कसरा आता है, लेकिन तब्दील नहीं हो रहा, इसको कहेंगे मबनी। ये कैसे पता चलेगा, ना उसूल और कवायद से, नहव के उसूल और कवायद से। इसके मुकाबले में ये देखें जा अज़ईदुन, रई तो ज़ईदन, मरर तो भी ज़ईदन, तो ये फाइल है, मरफू है, ये मफूल भी ही मंसूब है, ये मजरूर है हर्फ जर के साथ, तो ये किसको कहते हैं, ये वाला बिना है या मबनी है, ये मौरब है। तो अरबी कलिमात के आखिर को बिना और एराब के लिहाज से, यानी इसको पढ़ना कैसे है, ज़ईदन क्यों पढ़ रहे हैं, कि अरबी का ये कायदा है कि फ़ाइल मरफू होता है, ज़ईदन क्यों पढ़ रहे हैं, अरबी का ये कायदा है कि मफूल भी मंसूब होता है, और ये कायदा है कि जिस इसम से पहले हर्फ जर आ जाए वो मजरूर होता है। दूसरी एक नहव का ये काम है कि हर लफ्ज़ के आखिर को देखना, उसको आखिरी लफ्ज़ को कैसे अदा करना है, जो पहले पहले लफ्ज़ हैं, जैसे ये जा का ये लफ्ज़ है, ये नाव का मौजू है, जो पहले ये वाले दो हैं ये सर्फ का मौजू है, सर्फ का मौजू क्या है कि उसको बनाना कैसे है, इसके वज़न कैसा लाना है,
जा जैसे पहले माजी का वजन है फाला, उस वजन पर लाना, और फिर मुजारे का अलग वजन दिया हुआ है, ये सरफियों के यहाँ है। यानी यूँ है कि सरफ जो है कलिमात बनाती है और नहव उसको तरतीब देती है, और दूसरा वह तरकीब बाज़हा मा बाज़। आपके पास बहुत सारे अरबी अल्फाज हैं, उनको जोड़ना कैसे है कि हमें कोई बात समझ आ जाए, कोई जुमला बन जाए। मिसाल के तौर पर ये अल्फाज हैं हमारे पास, ज़ैदुन मिन खरजा अल-बैत। अब इसको जोड़ना कैसे है, ये अल्फाज आपको हर डिक्शनरी में मिलते हैं। यानी आप किसी डिक्शनरी में अगर सर्च करें कि इसको अरबी, जैसे दरवाजे को अरबी में बाब कहते हैं, कुर्सी को कुर्सी कहते हैं, निकलने को खराजा खुरूज कहते हैं, दाखिल होने को दाखला कहते हैं। लेकिन आपस में जोड़ना कैसे है, इससे काम नहीं चलेगा कि आपको लुगत मालूम हो। आपस में जोड़ना कैसे है कि एक जुमला बन जाए, जैसे ये अल्फाज हैं तो इसको किस तरतीब से रखना है कि उसका माना समझ आ जाए। जैसे ज़ैद उन मिन खराज अल-बैत, इसका कोई माना नहीं। लेकिन अगर इसको नहवी तरतीब से रखें तो नहव की तरतीब क्या है कि पहले फ़ेल आता है जी खराजा, फिर फ़ाइल आएगा ज़ैदुन, फिर अरफ जर आएगा, फिर मजरूर आएगा जी खराजा ज़ैदुन मिन अल-बैत, तो एक माना समझ आ रहा है। तो हरूफ को जोड़ना कैसे है आपस में कि एक जुमला बन जाए, ये भी नाव का काम है। तो मालूम है नाव के दो काम हैं, एक तो पढ़ना कैसे है। अब खराजा अगर इस पर एराब ना लगाएं, ज़ैदुन मिन अल-बैत, ये ज़ैदुन क्यों पढ़ना है, ये नाव बताएगी कि ये फ़ाइल है और फ़ाइल मरफू होता है। मिन अल-बैत इसके आखिर में ज़ेर क्यों पढ़ रहे हैं, ये नाव बताएगी मजरूर है, इससे पहले हर्फ जर आया। खराजा इसके ऊपर ये ज़बर क्यों पढ़ रहे हैं, ये नहव बताती है कि ये मबनी है, पहले माजी मबनी है, इसी हालत में आता है। और मेन जो है ये भी मबनी है, ये मबनी अला सुकून है। ये सारे चीज़ों के यानी नहव का मौजू यहाँ पे ये है, खराजा के आखिर में मबनी किस चीज़ पर है, तो मबनी अला फतह है, ये आखिर में ज़बर आ रहा है। फिर यहाँ पे इसका मौजू होगा, फिर ये होगा, ये होगा, ये बात है। इल्मुन बे उसूल व कवायद, ऐसा इल्म जो उसूल और कवायद पर मुश्तमिल हो। युरफ बिहा, इन उसूल के ज़रिए मारिफत हासिल की जाती है। अवाखिरुल कलिमात अल-अरबिया, अरबी कलिमात के अवाखिर को, मिन हैसुल बिनाई वल एराब, कि ये मबनी हैं या मौरब हैं, और अगर मबनी हैं, अगर मौरब हैं तो उनको पढ़ना कैसे, यानी फतह पढ़नी है, नसब पढ़नी है, जर पढ़नी है, ये व तरकीब बाज या माबाज, और इनकी तरकीब, तरकीब कहते हैं जोड़ने को, इनको आपस में जोड़ना कैसे है ताकि एक जुमला बन जाए। जी ये समझ आ गई। ये जा अहाजा, यानी आप किसी की तरफ इशारा करके हैं, जा अहाजा ये आया, तो उस वक्त ये इसमें इशारा इस्तेमाल होता है। यानी आप उसका नाम ना लें, उसकी तरफ इशारा कर दें, जा अहाजा राई तो हाजा मरर तो बेहाजा। जी जी राई तो मैंने देखा, यानी मैंने इसको देखा। एक तो सीधा सीधा आप नाम, जैसे जा अज़ैदुन, कभी कभार इंसान इशारा करता है या कोई इशारा करता है, उसको आपने अल्फाज में बयान करना होता है, उसने यूं कहा इसकी तरफ इशारा करके कि ये ऐसा है, तो उसको आपने अल्फाज में देना हो, तो ये इसमें इशारा इस्तेमाल करते हैं। हाजा हाज ही, ये सारे आपने जो पढ़ा हो, मरर तो गुजरना। जी जा फेल है, नहीं फाइल जब जाहिर हो तो उस वक्त नहीं होता। फाइल की दो अकसाम, इसके बाद कोई नाम जिक्र हो जैसे जा अज़ैदुन, तो फिर हम इसको मुकद्दर नहीं मानेंगे, यानी इसमें हुआ ज़मीर होती है। लेकिन जब ये फाइल इसका जाहिर हो या जब ये फाइल से पहले आ रहे हो तो उस वक्त नहीं। अगर यूं हो ज़ैदुन जा आ, अगर ये जा आ जो फेले माजी है इसका पहला सीगा, वो फाइल से पहले आ रहा हो तो उसमें मुकद्दर नहीं हुआ नहीं होगा, लेकिन बाद में आ रहा हो तो यहाँ हुआ होगा। जी जी यानी फाइल इसका ये बनेगा, ये एक ही बात है हाजा या जी। और अगर इसका फाइल जिक्र ना हो, पहले इसम हो उसके बाद फेल हो, तो इसमें फिर हुआ ज़मीर जो है मुकद्दर होगी, जो इसकी तरफ लौट रही होगी। जा अज़ैदुन में हुआ ज़मीर नहीं है, बल्कि इसका फ़ाइल ज़ाहिर है, ज़ैदुन जा में है।
क्योंकि फाइल की तारीफ यह है कि इस्मुन मरफून तकद्दम अव फेल, ऐसा इसमें मरफू जिससे पहले फेल हो। तो यहाँ देखें फाइल की तारीफ, इस्मुन मरफू इसमें मरफू हो, तकद्दम अव फेल उससे पहले फेल हो, तो यहाँ जो ये इससे पहले नहीं, तो इसमें लिए इसलिए निकालेंगे हुआ, इसको फाइल बनाएंगे। ये इस्मुन मरफून तकद्दम अव फेल उससे पहले फेल आया हो, ऐसा इसमें मरफू जिससे पहले फेल आया हो। जी जैदुन जैद वो आया, जी जैसे हम कहते हैं ना जैद वो आ गया, जी यूरूफ यातफ ये वा वा फा सुम्मा हत्ता बल ला लाकिन, नहीं आपने ये पढ़ा होगा कि मुब्तदा और खबर, मुब्तदा जिससे इस जुमले की इब्तदा हो रही, तो इसको हम मुब्तदा बनाएंगे। जी इसमें जा अफेल है, हुआ जमीर फाइल बनाएंगे, इसमें से फाइल निकालेंगे, और जमीर आपको पता है हमेशा पीछे की तरफ लौटती है, ये जमीर यहाँ लौटेगी, ये मुब्तदा है और ये जा आ फेल और फाइल इसकी खबर होगी। जी जी तीन और दस ही हैं बस। जी जिस हत्ता में नहीं, नहीं लाकिन औ अम और इम्मा तीन ये हैं, औ अम और इम्मा या, यानी या ये कर लो या ये कर लो, ऑप्शन देने के लिए। जी जी और किस कोई सवाल जी जी ये लिख लिया आपने। जी इसमें यानी जुमले के सियाक को सबाक से फर्क करते हैं, यानी अम और इम्मा दोनों का एक ही मतलब है। जी या ज़ैदुन इम्मा अमरुन या के माना में आता है, जैसे कहते हैं ना ये या ये कर लो या ये, इस तरह आओ भी इन्हीं के माना में, लेकिन बाज जो है जुमलों के आओ फिट नहीं आता, तो ये अम या इम बल बल ला और लाकिन। बल्कि जो कहते ना जी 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 ताखीर के लिए जी मीम परिषद हत्ता जो है ना ये किसी यानी चीज के आखिरी तक उस तक दलालत करता है, यहाँ तक के उसमें जी, यानी इनको कहते हैं अरबी में इंतहा उलगाया, हाँ यानी जैसे कहते हैं ना मशई तो हत्ता वसल तो मैं चला यहाँ तक में मैं पहुंच गया, मशई तो मैं चला हत्ता वसल तो यहाँ तक मैं पहुंच गया,
इस तरह कहते हैं अकल तो हत्ता शबेतो, अकल तो मैंने खाया यहाँ तक कि मैं सैर हो गया। जी बल्कि ये असबाब माना सिर्फ नौ हैं। जी मुंतहिल ये ज्यादा बड़ा है अलिफ नून ज़ाइद जी समझ आ गई जी। यानी ये दो किसी उसमें जमा हो जाएं तो वो गैर मुंसरिफ हो जाते हैं, यानी उस पर कसरा और तनवीन नहीं आती। अदल कहते हैं तब्दील करने को, यानी कोई इस्तेमाल किसी और उसमें होता हो तो उसको बगैर किसी कायदे के तब्दील कर देना। जैसे लफ्ज़ उमर, उमर के जो असल है आमिर, इससे अदल है, यानी इससे तब्दील करके उमर बनाए, किसी कायदे के तहत तब्दील नहीं हुआ। ये आमिर जो है ये इसमें फाइल का सीगा है आमरा या आमरों से आमिर, लेकिन उमर जो है इसका कोई वजन नहीं, कोई कायदा नहीं, तो जो इस तरह हो जाए उसको कहते हैं अदल। उमर जो है आमिर से बना है, आमिर जो है कायदे के तहत बना हुआ है, इसमें फाइल है और इसमें फाइल के लिए कायदा है कि फाइल उनके वजन पर होता है, लेकिन इसका कोई कायदा नहीं है तो इसको कहते हैं अदल, यानी तब्दील करके इस वजन पे आ गया। तो इस किस्म के जो अल्फाज हैं इनको कहते हैं अदल। दूसरा वस्फ किसी वजन पे नहीं होते लेकिन कायदा भी कोई नहीं होता। दूसरा वस्फ किसी की सिफत कोई बयान करना, वस्फ जैसे किसी की तारीफ करना। तीसरा है तानीस मोनस, चौथा है मारिफा जी, पांचवा है मुंतहिल जमू, छठा है उजमा, अजमी हो नाम हो। मुंतहिल जमू के खास सीगे हैं जैसे मफातीह, मफाइल, मफाइल इस तरह, जिसके अलिफ के बाद तीन, दो तीन या इससे ज्यादा हरूफ हों उसको कहते हैं मुंतहिल जमू। जैसे यहाँ पे तीन हैं, यहाँ दो हैं जी, मसाजिद जितने भी हों, अलीफ के बाद जितने भी दो से जायद हों तो उसको कहते हैं सीगा मुंतहिल जमू, यानी जमा की इंतहा होती है। जाएदतान मुंतहिल जमू, वसफ किसी की सिफत बयान कर नहीं। उजमा कोई अजमी नाम, तरकीब, तरकीब यानी दो इसम को जोड़कर एक बना दिया गया। मिसाल के तौर पर बाला बक्का, बाला जी, ये असल में दो लफ्ज हैं बाल और बक। इस तरह एक जो एक मशहूर शहर है सामरा, सामराज है जहाँ इनका वो बारहवां इमाम गायब है, तो असल में यूं है सुर्रा मन रहा, असल लफ्ज यूं था सुर्रा वो खुश हो जाए, मन रहा जिसने इसको देखा, यानी वो शहर जो देखता था वो खुश हो जाता था, उससे इसका नाम पड़ गया सामरा। तो ये भी तरकीब है, यानी बहुत सारे दो या इससे ज्यादा अल्फाज को एक कर लिया गया। जी जी जी, तो ये बाल अबक्का, इस तरह हजरा मौत, जिस तरह हजरा मौतुन, दो लफ्ज हैं, दो लफ्ज अलग अलग उनको एक कर दिया गया हो तो इसको कहते हैं तरकीब। इस तरह वजन फेल, फेल का वजन हो, मिसाल के तौर पर यजीद, असल में ज्यादा यजीद हो ये फेल है और ये वजन फेल में आता है। नाम कोई भी नाम फेल के वजन पर, जिस तरह अहमद नाम है, अहमद व अफालों के वजन पर है,
ऐसे अज़रिबो, इसी वजन पर अहमद, वजन फेल जी। अगर दो किसी में जमा हो जाएं, दो सबब ये, तो फिर वो गैर मुनसरिफ बन जाते। इसमें सिर्फ ये तानीस और ये दो के कायम मकाम, और अलिफ नून जायदतान जिससे उस्मान है, उसके आखिर में अलिफ और नून जायदतान हो जी। यानी बाकी ये है कि दो मिलकर जो है गैर मुनसरिफ बनाते हैं, ये अकेला ही गैर मुनसरिफ बन जाता है जी। तानीस वो भी इसकी सूरत है जो मकसूर हो या जो है इसमें ममदूद हो, जैसे सौदा लब नाम है जी, जिसके आखिर में हमजा हो, ये वाली तानीस। हमजा एक तो तानीस जो है गोलता के साथ बनते, वो नहीं, ये वाली तानीस जी, अलिफ ममदूदा के साथ। यानी हाँ वो अलिफ नून जायदतान हो, लेकिन जी, लेकिन ये शर्त यह है कि दूसरा वो नाम हो जी, नाम होना चाहिए उसके आखिर में, जैसे उस्मान है, इमरान है, इस तरह के नाम जितने जी। मुंतहा इल्जुमू यूं है, मुंतहा ये हा है, अल्जुमू जमा की जमा है, यानी जमा के आखिर, जमा की अकसाम होती हैं, जमा किल्लत, जमा कसरत, ये सबसे आखिरी जम मुंतहा इल्जुमू जी। अलिफ के जमा हो और अलिफ के बाद दो लफ्ज हो, तीन हो, चार हो, तो वो जमा मुंतहा इल्जुमू कहलाती है हमजा ममदूदा, अलिफ ममदूदा कहते हैं इसको, क्योंकि इसमें मद लग जाती है और मद से है ये अलिफ जी ममदूदा। नहीं जी, ये उस वक्त खास है कि जब दो, एक जो है दो के कायम मकाम हो। बाकी मिसाल के तौर पर अबू हुरैरा है, इसके आखिर में ये तानीस है, तो ये कि आलम है, दूसरा ये तानीस है, इसलिए गैर मुनसरिफ। जैसे हम पढ़ते हैं अभी हो रहा था ये वाली तानीस होनी चाहिए, आलम नाम को कहते हैं, नाम, क्या नाम है आपका, हम्माद आलम है। एक इसम कहते हैं, इसम कुर्सी को भी कहते हैं, किसी चीज का नाम है, दरवाजे को भी कहते हैं, लेकिन आलम वो खास नाम किसी शख्स का हो, किसी शहर का हो, जिस पर उससे एक ही मुराद होता। जैसे मैं अगर कहूँ कलमन, ये भी एक चीज़ का नाम है, लेकिन बहुत सारे हैं। मारिफा की भी अकसाम है जी। अलम वैसे जो है झंडे को बोलते हैं, जैसे झंडे से जो है ना पहचान हो जाती है दूर से, इसी तरह किसी का नाम हो तो उससे भी पहचान जाते हैं। ये नहीं, इसके कहते हैं तानीब लफ्जी, मुअन्नस लफ्जी है, एक है मुअन्नस मानवी। बाज़ कुछ अल्फाज ऐसे होते हैं जो मुअन्नस होते हैं लेकिन उनके साथ अलामत नहीं, जैसे ज़ैनब नाम जी। मन असरफ, या जैसे मन असरफ या गैर मुनसरिफ या ममनू मिन असरफ जी, असबाब मन असरफ अबू हुरैरा वाले जी। एक आलम हो, किसी का नाम हो, और दूसरा उसमें तानीस हो, ये वाली ता हो, जैसे तला है, ये भी गैर मुनसरिफ है, हमजा है। इसी तरह किसी औरत का नाम हो, फातिमा, उसकी वो भी, एक तो ये इसमें ता है, तानीस आ गई, और दूसरा ये आलम है, किसी शख्स का नाम है, तो ये गैर मुनसरिफ कहलाएगा। जैसे हदीस में पढ़ते हैं अन आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा, आयशा क्यों पढ़ते हैं, से पहले अरफ जर है, आयशते होना चाहिए, लेकिन ये गैर मुनसरिफ है, इसमें एक तो आलम है और दूसरा तानीस है ये जी। जी जैसे फेल का वजन हो, जैसे मिसाल के तौर पर एक नाम है अहमद, अहमद दो, ये फेल मुजारे का वजन है अफ़ालू, तो ये वजन फेल के, फेल के वजन पर है।
यदि किसी इस आलम के आखिर में अलीफ और नून जायदतान हो, जैसे उस्मान, ये अलीफ है और ये नून ये जायदतान, जी जी आईन है बाला बक्का, ये असल में सुर्रा मन रहा हो, सुर्रा का मतलब है खुश हो गया, मन रहा हो जिसने उसको देखा, इसको जमा करके यूं बना दिया सामरा, एक अभी भी एक जगह शहर का नाम है सामरा, तो असल में यूं था सुर्रा मन रहा, तो तरकीब यानी एक जुमले को या दो अल्फाज को जोड़कर एक कर देना, खुश हो जाता है या खुश हो गया मन रहा जिसने उसको देखा। जी नहीं, नाम में किसी के नाम में जिस तरह सौदा है, जी या हमरा है इसम के मुतालिक, जी जी असल में देखें कुछ कवायद हैं, जैसे आमिर क्यों बना है इसका ये कायदा है, जैसे ज़ारिबुन कैसे बना है, कायदे के तहत बना है, ज़रबा यज़रिबु ज़रबन फ़हुवा ज़ारिबुन, इसी तरह अमरा यामिरु अमरन फ़हुवा आमिरुन, ये फ़ाइल के वजन पर है, इसी तरह उमैरुन इससे अगर बनाएं तो ये तस्गीर है, इसका भी कायदा है, अम्मारुन इसका भी कायदा है, ये मुबालगा का वजन है, सबके औज़ान हैं, लेकिन उमर का कोई कायदा नहीं है कि किस कायदे के तहत ये हो गया, आमिर से ये इस तरह बन गया, बगैर किसी कायदे के जब बन जाए तो फिर उसको कहते हैं अदल, जी आमिर से उमर बना है, अब उमर का जो है कोई वजन नहीं है, कोई कायदा नहीं है जिससे पहचाना जा सके कि ये इससे बना है और किस कायदे के तहत बना है, तो इसको कहते हैं अदल। नहीं, अलीफ मकसूरा नहीं आएगा, कि ऑनलाइन किसी का कोई सवाल हो तो कि कोई भी एक सवाल के नाव के मुतालिक हो, जी जी जैसे पाकिस्तान है ये भी गैर मुंसर है, ईरान है, अफगानिस्तान है, तो इसके नीचे कसरा नहीं आता और दूसरा इस पर अलीफ लाम नहीं आता, जिसके इसम के आखिर में अलीफ नून हो जायदतान तो वो गैर मुनसरिफ है। अलिफ लाम और तनवीन नहीं आएगी और कसरा, जी कसरा अलिफ लाम भी नहीं आता। नहीं नहीं उस पर तनवीन भी नहीं आती। जी इसलिए जो नाव की किताबें आप देखेंगे कि दो दो तीन तीन चार चार जिल्दों में
और बाज जो है तीन जिल्दें बाज ने नहव में लिखी हैं और एक चौथी जिल्द जो है सर्फ में लिखी। और इतना यानी एक नाव का तकरीबन समझ लें कि एक समंदर है, इतना गहरा इलम है। और बड़ी बड़ी किताबें जितने भी साल मदारिस में 10 साल पढ़ते हैं तो पूरे 10 साल में नाव पढ़ाई जाती, उसके बावजूद भी कोई ये दावा नहीं कर सकता कि मुझे नाव आती है सही, इतनी गहराई है इसमें। जी कहा कि अरबी लुगत में, अरबी उस पूरे में तीन ही लोग ऐसे गुजरे हैं जिनको लुगत पूरी याद थी, वरना कुछ ना कुछ जो है यानी बड़े बड़े आइम्मा जो नाव और उसके इमाम हैं उनको भी कभी कभार जो है जरूरत पेश आती थी, वो जाके किसी से पढ़ते थे। उनका नाम नहीं सिर्फ ये जिक्र आता है कि तीन ऐसे लोग हैं जिनको अरबी लुगत पूरी याद थी। और फिर नाव सर्फ के अलावा भी अरबी के बहुत सारे उलूम, जैसे इसके अलावा इल्म उल बलागा, वो एक कवायद है लेकिन बिल्कुल एडवांस लेवल का, इनसे भी ऊपर का, उसमें ये हसर और ये सारी चीज़ें उसमें पढ़ाई जाती। जी जी नाहव के इल्म की बुनियाद जो है हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने रखवाई थी। उनके एक दौर का एक आदमी था अबुल अस्वद अद्दो अली, शायद आपने नाम सुना होगा जी, तो उसने जो है इसकी कवायद जो कवायद के कुछ कवायद वज़ा किए थे शुरू में। उसकी वजह यह थी कि लोग जो है गलतियां करते थे और ऐसी फोश गलतियां करते थे कि अगर वो जानबूझकर कोई कर दे तो इंसान जो है दायरे इस्लाम से ही खारिज हो जाता। जैसे एक आयत है कुरान में, इन्नल्लाह बरी उम्मिन अल मुशरिकीन व रसूलु, यह असल यूं है, एक आदमी ने हजरत अली रजी अल्लाह बल्कि अबुल अस्वद अद्दौली के सामने इस तरह पढ़ा, इन्नल्लाह बरी उम्मिन अल मुशरिकीन व रसूलिही, यानी ये बिल्कुल अगर जानते बूझते हुए ये गलती हो जाए तो इंसान जो है दायरे इस्लाम से खारिज, यानी अल्लाह ताला माज़ अल्लाह अपने रसूल और मुशरिकीन से बरी है। असल माना यूँ है, इन्नल्लाह बरी मिन अल मुशरिकीन व रसूलुहु, अल्लाह ताला मुशरिकीन से बरी है और उसके रसूल भी बरी हैं। लेकिन नाहव के कवायद की लाइलमियत की वजह से उसने ये पढ़ा, हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु को ये जिक्र किया गया कि लोग इस तरह की गलतियां कर रहे हैं, फिर उन्होंने हुक्म दिया कि आप कवायद वज़ा करें ताकि इस तरह की गलतियों से बच सकें। इसके मेरे ख्याल से काफ़ी सारे माने आते हैं, एक मिसल के माने आते हैं और अलजहा के माने तरफ साइड के माना में, इसी तरह कबीला के माना में आते हैं और भी मेरे ख्याल से 16 मानी आते हैं नाव के लुगत में। जो मैं जिक्र की थी, इल्मुन बि उसूलिन व कवाइद युरफु बिहा अवाखिरिल कलिमातिल अरबिया मिन हैसुल बिनाई वल इराब व तरकीब बाज़ या मा बाज़, इनके पास लिखी है अगर आप कुछ जी। इसकी दो वजहें, रूफ़े मुशब्बा बिलफेल, ये फेल के मुशाबे होते हैं। इसमें आप अल्फाज देखेंगे ज़राबा में 3 लफ्ज़ हैं, इसी तरह इन्ना भी इसमें भी 3 लफ्ज़ हैं, असल में इन्ना जो है इनाना था, तो जिस फेल के वज़न में बराबर है जी जी 3 होते हैं असली जो है जी। इन हरूफ मुशब्बा बिल्फ़िल जैसे इन्ना है, अन्ना है, कान्ना, लाकिन, इसमें देख 3 लफ्ज़ हैं, असल में ये इन्ना ना था और ये जो फेल भी 3 उस पर मुश्तमिल होता है, ऐसे एतबार से फेल से मुशाबे है। दूसरा फेल अमल क्या करता है, ज़रबा ज़ैदुन अमरन जी, इन्नल्लाह गफूरुन, इन्नल्लाह गफूर, ये फेल ने इन दो हरूफ पर अमल किया। ये ज़ैद मरफू क्यों है, फेल की वजह से, और अमर जो है ये मंसूब क्यों है, फेल की वजह से। इसी तरह ये इन्ना भी और ये इसके जो अखवात हैं ये भी 2 उन पर अमल करता है, यानी फेल जिस तरह 2 उस असमा पर अमल करता है, इसी तरह ये हरूफ ये भी 2 असमा पर अमल करते हैं, तो इस एतबार से भी फेल के मुशाबे हैं, इसलिए इनको कहते हैं हरूफ मुशब्बा बिल फेल जी। जैसे इसको इसम है, इसको नसब, इसको रफ़ा जी, इसका उल्टा ये फेल है, इसको रफ़ा और इसको नसब जी, तो 2 उस पर फेल ने अमल किया और इसी तरह 2 इस पर जी, वो असल में फेल ही होते हैं लेकिन नाकिस होते हैं जी। उनको नाकिस क्यों कहते हैं कि फेल के अंदर जो है 2 सिफत होती हैं,
مثال کے طور پر ضرب ہے, ایک اس میں زمانہ ہے زمن, اور ایک اس میں حدث ہے. حدث کا مطلب ہے کہ مارنا, یہ جو مار کا معنی ہے, تو یہ دو معنی ہیں. اس کے مقابلے میں اگر آپ کانا دیکھیں گے جی, تو اس میں زمانہ تو ہے, ماضی ہے یہ, لیکن حدث نہیں ہے. حدث کب مکمل ہوگا؟ کانا زید قائما, جو معنی ہے زید کھڑا ہوا, وہ اس کے خبر کے ساتھ وہ مکمل ہوگا. یعنی اس کو باوجود فعل کے ہونے کے اس کو خبر کی بھی ضرورت پڑتی ہے, تب اس کا معنی پورا ہوتا ہے. اس لیے اس کو کہتے ہیں فعل ناقص. یعنی جیسے یہ ضربا, اس نے مارا, زید کھڑا ہوا, تو کھڑا ہونے کا جو معنی ہے وہ اس میں نہیں ہے, خبر سے لے رہا ہے, اس لیے کہتے ہیں اس کو ناقص. یہ اسم ہے, اسم جی, اس میں فاعل کہلاتا ہے, فاعلن کے وزن پر قائمن. یہ فائل الگ ہے, اس میں فائل الگ ہے جی, یہاں خبر بنے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم نے پڑھا تھا کہ حدیث کو بنیادی طور پر دو قسموں میں تقسیم کیا جاتا ہے, مقبول اور مردود. حدیث مقبول, اس کی ہم نے قسمیں پڑھی تھیں, صحیح لذاتہ, صحیح لغیرہ, حسن لذاتہ اور حسن لغیرہ. اور اس کے بعد ہے مردود. حدیث کو جو رد کیا جاتا ہے اس کے لیے ایک بنیادی نام ہے اور وہ ہے ضعیف. ٹھیک ہے نا, حدیث کو جو رد کیا جاتا ہے اس کے لیے ایک عمومی نام ہے اور وہ ہے ضعیف. ہر وہ حدیث جو مردود ہوگی لازمی طور پر وہ ضعیف بھی ہوگی. لیکن حدیث کو جو رد کیا جاتا ہے نا, اس کے پیچھے بنیادی طور پر دو باتیں ہوتی ہیں. یا تو حدیث کی سند کہیں سے ٹوٹی ہوئی ہوگی, یا پھر ایک حدیث کی سند میں جو راوی ہیں ان راویوں پر جرح کی گئی ہوگی, طعن کیا گیا ہوگا, ان کے اوپر کلام کیا گیا ہوگا, ان کے اوپر رد لکھا گیا ہوگا, ان کو ضعیف قرار دیا گیا ہوگا, یا اس سے ملتی جلتی کوئی وجہ. تو حدیث کو بنیادی طور پر جو رد کیا جاتا ہے تو اس کی دو وجہیں ہوتی ہیں, ایک ہوتا ہے سخت اور ایک ہوتا ہے تان. یہ جو راویوں کا گرا ہوا ہونا ہوتا ہے اس کو سخت کہتے ہیں, حدیث کی سند میں کوئی راوی گرا ہوا ہو. اور حدیث کی سند میں جو راوی گرا ہوا ہوتا ہے تو اس کی یہاں پر انہوں نے چار قسمیں ذکر کی ہیں. کبھی تو یہ سخت ظاہری ہوتا ہے اور کبھی یہ سخت مخفی ہوتا ہے, چھپا ہوا. جو سخت ظاہری ہوتا ہے اس کو مرسل, معلق, معدل اور منقطع کہتے ہیں. اور دوسرا کہ کبھی یہ جو حدیث سند میں سرابی گرا ہوا ہوتا ہے تو پھر آگے اس کے جو ہے وہ علیحدہ سے نام ہیں. پہلا نام یہ ہے کہ یعنی سخت خفی, ان میں سے ایک ہے مدلس مرسل خفی. مدلس اور مرسل خفی یہ دو قسمیں ہیں اس کی. تو حدیث کی سند کو اگر ہم دیکھیں کہ سند میں کہیں سے انقطاع موجود ہے تو اس انقطاع کو ہم دیکھیں گے کہ وہ انقطاع ظاہری ہے یا چھپا ہوا ہے. اگر وہ ظاہری ہے تو یہ چار قسموں میں سے کوئی ایک قسم ہوگی, اور اگر وہ انقطاع چھپا ہوا ہے ٹھیک ہے نا, تو پھر وہ اس کی دو قسمیں ہوتی ہیں, ایک مدلس اور دوسرا مرسل خفی. یہ انقطاع ہوتا ہے لیکن چھپا ہوا ہوتا ہے. یہاں تک واضح ہے؟ پڑھ لیا آپ نے, یا پھر یہ کہ آپ نے جو ہے وہ صرف یہ پڑھ لیا تھا سخت ظاہر. صحیح. مرسل کسے کہتے ہیں؟
जी मुरसल, ये जो लफ्ज है ना, ये लफ्ज लिया गया है नाकतुन रिसलतुन से, जिसका माना होता है तेज रफ्तार ऊंटनी। ठीक है ना, आपने पढ़ लिया है, हम थोड़ी सी वजाहत करते हुए आगे चलते हैं। तो असल में इसमें होता यह है कि जो रावी होता है वो थोड़ी जल्दी करता है। जल्दी यूं करता है कि अपने से बाद वाले रावी को हजफ करके और हदीस की निस्बत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ करता है। हदीस की सनद में इनकिता अगर आखिर में हो, आखिर में हो, उसकी दो सूरतें हैं। एक सूरत तो यह है कि ताबियाई रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत करे, और दूसरा ये कि एक सहाबी वो किसी सहाबी को हजफ कर दे और फिर उसके बाद वो रसूलुल्लाह सल्लम से वो रिवायत बयान करे। अगर कोई सहाबी ऐसा करता है तो बिल इत्तेफाक ऐसी मुरसल रिवायत जायज है। सहाबा की जो मुरसल रिवायत होती है ना, उसको हम ज़ईफ, अगरचे इब्तदाई तौर पर हम उसको नाम क्या देंगे कि ये ज़ईफ की किस्म में से है, लेकिन जो मरासीर सहाबा हैं वो सहाबा किराम की रिवायतें कि जिनमें एक सहाबी किसी सहाबी को हजफ करके और फिर आगे वो हदीस बयान कर देता है, तो उसको बिल इत्तेफाक कबूल किया जाएगा। सहाबी का हजफ होना कोई नुकसानदेह नहीं है, क्योंकि सहाबा किराम अगर किसी को हजफ भी कर देंगे तो उसके पीछे उनका कोई गलत मकसद नहीं होगा। मसलन कोई सहाबी छोटा है और इसने किसी बड़े सहाबी से वो रिवायत सुनी और बाद में उसने अपने शागिर्दों को बयान की, तो फिर मुमकिन है कि वो उस सहाबी के नाम को हजफ कर दे और आगे वो हदीस बयान कर दे। मसला तब होता है कि जब एक ताबियाई जो है वो एक सहाबी को हजफ करके और उसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ वो हदीस की निस्बत कर दे। अब इसमें मसला क्या होता है, इसमें मसला ये होता है, इसमें कोई सवाल कह सकता है ना कि इसमें क्या मसला है, इसने भी तो सहाबी को हजफ किया होगा ना, तो सहाबी का हजफ होना कौन सी नुकसानदेह बात है। ठीक है ना, सवाल पैदा होता है ना, समझ आ रही है जी? तो हाँ या ना में जवाब दें। अब ये बताएं कि ताबियाई ने अगर सहाबी को हजफ करके और हदीस की निस्बत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ की, तो हम उसको ज़ईफ क्यों कहते हैं? तो ये ताबी ये तो नहीं कह रहा कि मैंने रसूलुल्लाह से सुना, बस वो इतना कहता है कि रसूलुल्लाह ने फरमाया। खास पर वो ताबियाई कि जिसके बारे में हम जानते हैं और जिसके बारे में उलमा ने लिखा है कि ये काबी ताबियाई काबिल एतमाद है, आदिल शख्स है, ज़ाबित है, अगर वो किसी सहाबी को हजफ कर देता है तो फिर क्या वो भी ज़ईफ कहलाएगी? ये तो मैं बताऊंगा। ठीक है, तो आपने पूछा नहीं था चेक से, सही। उसमें तो हमने कह दिया ना, अगर सहाबी सहाबी को हजफ कर दे तो वो सही है, कोई मसला नहीं। लेकिन यहाँ पर यह है कि अगर एक ताबियाई काबिल एतमाद है और वो किसी सहाबी को हजफ कर देता है तो इसको भी मुरसल कहेंगे, तो फिर हम इसको ज़ईफ क्यों कहते हैं? तो ये थोड़ी कह रहा है कि मर्तबा कम है, ये किसने कहा? ये भी नहीं कह रहा। असल में यहाँ मसला ये होता है कि ताबी बजाद खुद काबिल एतमाद है, लेकिन ये भी तो मुमकिन है ना कि इसने सहाबी से लेने के बजाय किसी और ताबियाई से लिया हो और उस ताबियाई ने फिर सहाबी से लिया हो। क्योंकि जब इस तरह की रिवायात की तहकीक की गई तो पता ये चला कि एक ताबियाई बसाओकात 7 ताबियों को हजफ करने के बाद और फिर उसके बाद सहाबी होता है, वो उन 7 ताबियाइयों और सहाबी को हजफ करने के बाद हदीस बयान कर रहा होता है। अब इन 7 की तहकीक करनी पड़ेगी ना। अगर एक रिवायत मुरसल है, अगर तो वहां पर जो हजफ है वो सहाबी है और पता चल जाता है, तो हम कहेंगे कि ये रिवायत अगर से यहाँ पर मुरसल है, यहाँ पर अगर से सहाबी हजफ है, लेकिन दूसरी रिवायत जगह पर सहाबी मौजूद है, लिहाजा कोई मुजायका नहीं है, रिवायत ले सकते। लेकिन अगर पता ही नहीं चलता कि यहाँ पर सहाबी कौन हजफ हुआ है, कहीं पता नहीं चलता,
तो ये कैसे पता चलेगा कि ये आदिल अगर से खुद काबिल एतमाद है, इसने किससे लिया, साहबी से लिया या किसी और ताबी से? साहबी से लिया है, पता चल गया ठीक है, किसी और ताबी से लिया है, फिर मसला कि उस ताबी ने साहबी से लिया या उसने किसी और ताबी से लिया है, ठीक है। तो फिर ये है कि ये बात आगे तक बढ़ती चली जाएगी, तो सहाबा कराम के बारे में तो हम कह सकते हैं कि असहाबा तो कुल्लुहुम उदूलुन, सहाबा कराम सारे के सारे आदिल हैं, लेकिन ये उसूल और ये कायदा और ये ज़ाबता ताबईन के लिए नहीं है, ताबईन के लिए नहीं है। लिहाजा इसके लिए पहला हुक्म यही है कि अगर ताबई रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत करता है तो उसको फिलफोर हम कहेंगे कि रिवायत ज़ईफ है, पहला हुक्म यही देंगे। अच्छा भाई, फिर किसी और किताब के अंदर हमने देखा कि इसी ताबईन ने जब ये हदीस बयान की तो वहां पर सहाबी का नाम जिक्र किया है, अच्छा नाम आ गया, तो फिर हम अब कहेंगे कि अब ये रिवायत इस किताब के अंदर मुरसल है, वो ज़ईफ़ है, लेकिन इसकी एक शाहिद, इसकी एक गवाह रिवायत एक और किताब के अंदर मौजूद है या उसी किताब में मौजूद है, तो वहाँ पर सनद मिली हुई है। तो इसके लिए जहाँ पर सहाबी हज़फ़ है हम कहेंगे कि यहाँ पर ये रिवायत ज़ईफ़ है, और अगर कहीं हमें मिलता है कि यहाँ पर फलां सहाबी हज़फ़ हुआ था वो यहाँ पर मौजूद है, तो हम कहेंगे कि यहाँ पर ये रिवायत सही है। वाज़ेह है, कोई सवाल है इसमें? जी नहीं, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि अगर सहाबा कराम अगर ताबियाइन से सुनते हैं तो उसकी वजाहत कर देते हैं, ठीक है। ऐसे रिवायात मौजूद हैं कि सहाबा ने अगर ताबियाइन से सुना तो फिर उसकी वजाहत कर देते हैं, सहाबा कराम आदिल हैं। इस तरीके से नहीं कि सहाबी को हजफ किया हो तो किसी ताबी को हजफ करके और बात रसूल अल्लाह करने से वक़्त है, ऐसा नहीं करते, ठीक है। दूसरी जो आपने पढ़ी थी वो है मुअल्लक, मुअल्लक रिवायत किसे कहते हैं? ठीक है, कहते हैं कि सर इतना डिटेल ये मुझे मैसेज है या पता नहीं पहले से आया हुआ है, क्योंकि इतना तफसील से समझ नहीं आ रहा, समझ आ रहा है? ठीक है, एक भी समझे मेरे लिए काफी है। अच्छा, तो ये मुअल्लक किसे कहते हैं? इसको मुअल्लक क्यों कहते हैं? बिल्कुल, अच्छा, जब एक चीज को मिसाल पर एक रस्सी है ना, छत से लेकर और जमीन तक अगर आप दोनों तरफ से बांध दे तो उसको क्या कहेंगे? ये रस्सी बंधी हुई है, बंधी हुई है। लेकिन अगर आपने ऊपर से बांध दी और नीचे से झूल रही है, लटक रही है, तो क्या कहेंगे? ये लटकी हुई है। दोनों में फर्क है ना, एक बंधी हुई जब दोनों तरफ से बंधी हुई हो और ऊपर से बंधी हुई नीचे से, तो उसको कहेंगे ये लटकी हुई है। उसको अरबी में कहते हैं मुअल्लक, यानी हदीस ऊपर से तो जुड़ी हुई है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से निस्बत है, इसकी सहाबी भी जिक्र है, ताबी भी जिक्र है, लेकिन उसके बाद आकर हदीस की सनद के शुरू का जो रावी है ना वो हजफ है। तो फिर मुसन्निफ ने, हदीस लिखने वाले ने, जिसने एक किताब लिखी, उसने जो ये रिवायत ली, ये रिवायत किससे ली, यहाँ पर सवाल पैदा होता है। तो लिहाजा उसका जब नाम जिक्र नहीं है, ये किसे पता चलेगा कि यहाँ पर ये रिवायत मुअल्लक है? जी हाँ, ये मुहद्दिसीन देखते हैं कि फलां मुहद्दिस ने फलां शख्स से रिवायत किया है, जबकि इसकी इससे मुलाकात साबित ही नहीं है, ये कभी ना इसके इलाके में गया ना कभी ये इसके इलाके में गया, तो इसका इससे रिवायत करना, ना ये उसका उस्ताद है ना जो ये उसका शागिर्द बना है, जब देखते हैं ना तो इस तरीके से कोई भी निस्बत नहीं, तो फिर कहेंगे कि यहाँ पर ये रिवायत मुअल्लक है, बीच में रावी हज़फ़ है, फिर उसको तहकीक करते हैं और तलाश करते हैं। बिल्कुल, हमने जिक्र किया कि मुअल्लक का माना होता है लटका हुआ, और जब हम एक रस्सी को ऊपर से बांधते हैं और नीचे से भी बांधते हैं तो उसको कहते हैं हम ये बंधी हुई है रस्सी, लेकिन अगर ऊपर से बंधी हुई और नीचे से बंधी हुई ना हो तो हम कहते हैं ये रस्सी लटकी हुई है, और लटकी हुई इसको अरबी में मुअल्लक कहते हैं, क्योंकि हदीस भी मुअल्लक तभी होती है कि जब उस हदीस की सनद के शुरू का रावी इब्तदा से वो जो है वो हजफ होता है, तो हम कहेंगे कि यहाँ से ये सनद जो है वो लटकी हुई है। जी हाँ, शुरू से मतलब नीचे से, हदीस जब हम शुरू करते हैं सनद पढ़ना तो हम शुरू क्या कहते हैं? हद्दसना फुलान अन फुलान, या हम ये कहते हैं कि
قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اسے تو نہیں کہتے. تو حدیث کی سند کا جہاں سے آغاز ہوتا ہے اگر وہاں سے راوی حذف ہے تو ہم اس کو معلق کہتے ہیں. پھر آپ نے پڑھا تھا معزل. معزل کس سے کہتے ہیں؟ مسلسل, پے در پہ, اکٹھے. اگر دو راوی حذف ہوں تو پھر اس کو معدل کہتے ہیں, ٹھیک ہے نا. یہ تو ہم نے سمجھ لیا کہ مرسل کو مرسل کیوں کہتے ہیں, کیونکہ ارسل کا معنی ہوتا ہے تھوڑی جلدی کی اس نے, معلق کا معنی ہوتا ہے لٹکی ہوئی. تو معزل جس میں دو راوی حذف ہوں یا دو سے زیادہ راوی حذف ہوں اس کو معزل کیوں کہتے ہیں؟ را, سین اور لام, اور ہم نے ذکر کیا تھا کہ کہتے ہیں ناقۃن رسلۃن, ایسی اونٹنی جو تیز رفتار ہو. نہیں, وہ جو نا جو لفظ ہے وہ فعولن کے وزن پر ہے اور مرسل کے معنوں میں ہے. ارسل سے وہ لفظ لیا گیا ہے, رسل سے نہیں ہے. یہ ان دونوں میں فرق ہے. تو معزل یہ جو لفظ ہے نا, اعدلہ سے لیا گیا ہے, اعدل باب افعال سے. اور آپ جانتے ہیں نا باب افعال کیا ہوتا ہے, ثلاثی مجرد کے کتنے ابواب ہوتے ہیں؟ چھ. اور ثلاثی مزید بھی کے, ٹھیک ہے, ان میں سے ایک ہے افعال. افعال ٹھیک ہے نا, اور افعال جیسے اس کی ہم مثال دیتے ہیں اکرام, اکرم یکرم اکراما. صرف صغیر یاد کی ہے آپ نے؟ صرف صغیر کسی کی بھی یاد نہیں ہے, شاباش. تو یہ اعزلہ کسے لفظ لیا گیا ہے؟ اعزلہ, جی ٹھیک ہے. تو آپ سب معلق ہیں, آپ کی کوئی بنیاد ہی نہیں ہے, آپ کی نحو میں کوئی بنیاد ہی نہیں ہے. آپ نے پہلا سال آپ نے کہا کہ ماشاءاللہ تین دن چھٹی ہے, مزے ہیں, بس انجوائے کریں ہیں. تین دن آتے ہیں اور تین گھنٹے پڑھتے ہیں اور عالم بن جائیں گے, بس صحیح ہے. نہیں, میں آپ کی محنت کا پانی نہیں پھیر رہا, آپ نے یقیناً محنت کی ہے لیکن اتنا کافی نہیں ہے. اس کو معزل کہتے ہیں. لیکن اس کو معزل کہتے کیوں ہیں؟ یہ اعزل سے لیا گیا ہے, اور اعزل کا معنی ہوتا ہے کسی کو تھکا دینا, اعزل. تو یہ بھی یہ ہے کہ راوی کہتا ہے کہ اب کون سند بیان کرے سست, اور پھر یہ ہے کہ اس وجہ سے حدیث کی سند میں سے دو راویوں کو حذف کر دے اور آگے بیان کر دے, یا تین راویوں کو حذف کر دے. تو یوں سمجھے کہ اس نے تھکاوٹ کا مظاہرہ کیا اور دو تین راویوں کو اکٹھے سائڈ پر کر دیا, تو اس کو یہ کہتے ہیں معدل. جی ہاں, اس کے لیے ضروری ہے کہ ترتیب کے ساتھ. اور منقطع, اس کا تو یہ لفظ بالکل واضح ہے, انقطاع سے لیا گیا ہے, جس کا معنی ہوتا ہے ٹوٹا ہوا ہونا, کٹ جانا. اور یہ ہے کہ جس کی سند کے درمیان سے, سند کے درمیان سے ایک یا ایک سے زیادہ راوی حذف ہوں, ٹھیک ہے نا, لیکن پے در پہ نہ ہوں. اگر مسلسل ہوں تو پھر اس کو معزل کہیں گے, اور اگر سند میں سے درمیان میں, یعنی پہلا راوی بھی موجود ہے, آخری بھی موجود ہے, درمیان میں سے مختلف جگہوں سے ایک راوی حذف ہے یا ایک سے زیادہ راوی حذف ہیں لیکن ایک مختلف جگہوں سے, تو پھر اس کو کیا کہیں گے؟ منقطع. نام سے بالکل واضح ہے. یہ ہو گئی چار قسمیں. دوبارہ کہیے گا. صحیح. اگر حدیث کی سند کے آخر میں سے راوی حذف ہے, چاہے ایک حذف ہے یا ایک سے زیادہ حذف ہے, وہ مرسل کہلائے گی. جی, لیکن مرسل کے ساتھ ساتھ وہ معزل بھی ہوگی کہ اس میں سے ایک سے زیادہ راوی لیکن پیدر پہ حذف ہے. صحیح, بالکل. سند کے درمیان میں سے تو ہم کہیں گے کہ بیک وقت اس کے اندر جو ہے نا وہ معزل کی صفات بھی پائی جاتی ہیں. دو راوی, اگر ہم اس کو معزل کا نام نہیں دیں گے, نام اس کو مرسل کا دیں گے. نہیں, منقطع انقطاع بھی عموماً پایا جاتا ہے. جی ہاں, بالکل اچھا کام کر رہا ہے دماغ, ماشاءاللہ.
सही इनकिता की जो सिफत है ना वो सब में पाई जाती है। उसके बाद है असख्तुल खफी, असख्तुल खफी यानी असख्त का माना होता है गिरना और अल खफी का माना होता है छुपा हुआ। हदीस की सनद में इनकिता अगर जाहिर हो तो उसके चार नाम हैं और अगर छुपा हुआ हो तो उसकी आगे दो किस्में हैं। सख्तुल खफी का माना होता है कि हदीस की सनद में सख्त रावी हजफ हो और वो उसका हजफ होना छुपा हुआ हो। इसका जो पहला नाम है, पहली किस्म है, वो है अत्तदलीस। तदलीस जो लफ्ज है ना ये दलासा से लिया गया है, दलासा, और दलासा का माना होता है अंधेरा। दलासा से लिया गया है और दलास का माना होता है अंधेरा। तो इसको तदलीस क्यों कहते हैं? तदलीस उसको इसलिए कहा जाता है क्योंकि ऐसा करने वाला रावी जो होता है वो दर हकीकत सुनने वाले को अंधेरे में रखता है, अंधेरे में रखता है। अंधेरे में कैसे रखता है कि उसको तस्वुर ही देता है कि मैंने ये हदीस उससे सुनी है जबकि हकीकत में सुनी हुई नहीं होती। ऐसे अल्फाज इस्तेमाल करता है कि सामने वाला अंधेरे में रहे। लुगतन इख्फाउल आईब, इसका लुगवी माना है इख्फाउल आईब, आईब को छुपाना। यानी जिस तरीके से सामान अगर कोई खरीद रहा होता है तो खरीदार से आईब को छुपाया जाता है तो इसको भी तदलीस कहते हैं क्योंकि इससे भी खरीदने वाला जो सामान खरीद रहा होता है तो बेचने वाला उसको अंधेरे में रखता है। इख्फाउल आइब, आइब को छुपाना। मुहद्दिसीन की इस्तिलाह में हदीस मुदल्लस किसे कहते हैं या तदलीस किसे कहते हैं? इस्तिलाहन मा रवाहु रावी, मा वो हदीस, रवाहु रावी जिसे रावी रिवायत करे, अम्मन उससे, समिअ मिन्हु के जिससे उसने सुना है। आप इसको यूं समझिए कि एक शख्स का एक उस्ताद है और सब लोग जानते हैं कि इसका फलां उस्ताद है, लेकिन क्या है कि उसने जितनी भी रिवायात अपने उस्ताद से सुनी हैं वो अपने उस्ताद की तरफ निस्बत करके उनको बयान करता है, लेकिन उनमें से कुछ हदीसें ऐसी हैं कि उसने अपने उस्ताद से नहीं सुनी बल्कि किसी और से सुनी है और उस और ने उस्ताद से सुनी है। जैसे मैंने आपको शुरू में भी एक मिसाल दी थी, याद है? हाँ, शागिर्द वाली, कि जैसे आप इस क्लास के अंदर मौजूद हैं, आप रोजाना आते हैं, आप रोजाना एक सबक पढ़ते हैं, आप रोजाना मिसाल के तौर पर हदीसें मैं बयान करता हूँ, आप उनको सनद के साथ लेते हैं, लेकिन आप चार पाँच दिन तक नहीं आते और उसके बाद जब आते हैं आप देखते हैं कि आपके साथियों ने 10-15 हदीसें इजाफी ले ली हैं, तो आप क्या करते हैं कि वो 10-15 हदीसें अपने साथी से लेते हैं और अपने साथी का नाम जिक्र किए बगैर कहते हैं कि हमने फलाने हदीसें बयान की। ठीक है, तो ये जो होती है, अब इसमें जो कुछ बीच में हदीसें आ गई ना कि जिसमें वो हदीसें उसने अपने उस्ताद से नहीं सुनी, अभी जब आगे बयान करता है ना, तमाम हदीसें बयान करते हुए कहता है कि मैंने फलां से सुना। मिसाल तौर पर उसने 90 हदीसें सुनी है ना, तो 90 हदीसें बयान करते हुए कहता है कि मैंने फलां से सुना, फलां ने मुझे बताया, या मैंने फलां पर यह हदीस पढ़ी और उसने मेरी तस्दीक की। यानी ऐसे लफ्ज के जिसमें बाकायदा पता चलता है कि उस्ताद और शागिर्द का आपस में राबता रहा है, या फलां ने हदीस बयान की मैं सुन रहा था, इस कदर वजाहत। लेकिन वो 10 हदीसें जो उसने अपने साथी के तवस्सुत से उस्ताद से सुनी है, तो उनमें हदीस बयान करते हुए अल्फाज को थोड़ा घुमा देता है, कहता है उस्ताद ने हदीस बयान की, शेख ने हदीस बयान की। अब इसमें एहतमाल मौजूद है, ये भी एहतमाल है, यानी इसमें शक मौजूद है ना, ये भी शक मौजूद है कि इसने खुद सुना है
या ये भी है कि किसी और से सुना है, अरे बस समझ में। तो ये जो 10 हदीसें हैं कि जिसको उसने बराह रास्त उस्ताद से नहीं सुना बल्कि किसी और के जरिए से सुना है, उनको बयान करते हुए अल्फाज थोड़े से तब्दील कर देता है। ये भी नहीं कहता कि मैंने उस्ताद से सुना, ऐसे क्यों नहीं कहता, ये तो झूठ हो जाएगा। झूठ हो जाएगा तो ये तो जानिए उसके अंदर जो जरा हो जाएगी, फिर लोग उसकी हदीसें कबूल नहीं करेंगे। तो ना तो यानी जिस तरह कहते हैं ना कि साफ छुपते भी नहीं और सामने आते भी नहीं, तो यानी ना तो वो बिल्कुल जो है वो साफ छुपा रहा है और ना ही ये कह रहा है कि मैंने सुना है, बस जो ना वो बात को घुमा फिरा कर पेश कर रहा है। ऐसा करते क्यों ही ये आगे आ रहा है, ठीक है ना। ऐसे आमतौर पर उसकी वजूहत क्या होती हैं तदलीस करने की, ये आगे आ रहा है। तो हम कहेंगे मुहद्दिसीन की इस्तिलाह में मा वो हदीस रवाहुर रावी के जिसको रावी ने रिवायत किया हो, अमन उस शख्स से, समी आमिन हो कि जिससे उसने सुना है, यानी जिससे उसका समा साबित है, सुनना साबित है, दीगर अहादीस सुनना साबित है। क्या रिवायत करता है, मा ऐसी हदीसें या ऐसी हदीस लम यस्मा मिन हो कि जो उसने उससे नहीं सुनी। आ रही बात समझ में, मा रवाह रावी, मा वो हदीस रवाह रावी के जिसको रावी रिवायत करे, अमन ऐसे शख्स से, समी आमिन हो कि जिससे उसने सुना है, जिसको रावी रिवायत करे एक ऐसे शख्स से कि जिससे उसने सुना है, यानी दीगर अहादीस उसने सुनी है। रिवायत का क्या करता है, मा ये ऐसी रिवायत, लम यस्मा मिन हो कि जो रिवायत उसने उस उस्ताद से सुनी नहीं है, मिन गैरी अय्यद कुरा जिक्र किए बगैर, मिन गैरी अय्यद कुरा जिक्र किए बगैर कि अन्नहु समिया याहु मिनहु कि उसने ये उससे सुनी है। ये जिक्र नहीं करता कि ये हदीस उसने उससे सुनी है, इस बात की वजाहत नहीं करता। फिर कैसे जिक्र करता है, बिसीगतिन किसी ऐसे सीगे से, किसी ऐसे लफ्ज से, यहतमिलु समा के जिसमें सुनने का एहतमाल है, जिक्र किए बगैर कि बेशक उसने उससे ये सुना है, ये जिक्र किए बगैर कि बेशक उसने ये हदीस उससे सुनी है, इस बात का जिक्र नहीं करता। ये जिक्र किए बगैर कि ये हदीस उसने उससे सुनी है, फिर कैसे जिक्र करता है, ऐसे सीगे से कि जिसमें इस बात का एहतमाल मौजूद है कि इसने उससे सुना है, यानी समा का एहतमाल, ऐसा सीगा ऐसा लफ्ज इस्तेमाल करता है कि जिसमें सुनने का एहतमाल होता है, सुनने का शक होता है कि शायद इसने उसे सुना है। जैसे मैंने आपको कहा ना कि फलाने हदीस बयान की, अब क्या है कि वो ये नहीं कहता कि मैंने उससे सुना, उसने मेरे सामने हदीस बयान की, बस कहता है कि फलां से रिवायत है, फलाने हदीस बयान की। बेसीगतन ऐसे सीगे से, यहतमिलु समा के जिसमें सुनने का एहतमाल हो, इहतमाल समझते हैं यानी शक हो उसमें जी, ऐसा महसूस हो कि उसने ये हदीस उससे बराह रास्त सुनी है। तदरीसुल इस्नाद, तदरीस इसकी इस्लाही तारीफ ये है, मा रवाहु रावी कि जिसको रावी ने रिवायत किया हो, अमन किसी ऐसे शेख से, किसी ऐसे शख्स से, समी आमिन हो कि जिससे उसने अहादीस सुनी है। रिवायत करता है, मा ऐसी हदीस, लम यस्मा आमिन हो कि जो उसने उस उस्ताद से नहीं सुनी होती, मिन गैर अई यदकुर ये जिक्र किए बगैर कि अन्नहु समिया इयाहु मिन हो कि उसने ये हदीस उसे सुनी है, ये जिक्र किए बगैर ये हदीस उसने सुनी है। वो अन्नहु समिया इयाहु मिन हो यानी ये जिक्र किए बगैर कि उसने ये हदीस उस उस्ताद से सुनी है। नहीं ये मकसद नहीं है, मैंने आपको बिल्कुल आसान मिसाल से समझा दी, ठीक है।
यानी मिन गैरी अय्यद कोरा, ये जो रिवायत करने वाला रावी है ना, ये जिक्र नहीं करता कि उसने ये हदीस शेख से सुनी है, ये जिक्र नहीं करता, लेकिन लफ्ज ऐसा इस्तेमाल करता है जिसमें सुनने का एहतमाल होता है। ठीक है, इयाहु ये मफ़ऊल का सीगा है, यानी समिया इयाहु मिन्हु, इयाहु से मुराद हदीस है। ठीक है, वो हदीस उससे सुनी है, ये जिक्र नहीं करता, इस बात की वजाहत नहीं करता कि हदीस उसने अपने उस्ताद से सुनी है, लेकिन सीगा ऐसा इस्तेमाल करता है कि जिसमें सुनने और ना सुनने दोनों का इहतमाल मौजूद है, उससे यानी शेख से। इनकिदा की दूसरी सूरत आगे आ रही है, मुरसल खफी। यूहिम सियाकुल हदीस बि सनदिन, यूहिम हदीस की सनद का सियाक, हदीस की सनद की जो इबारत है, सियाक का माना होता है कि जिस तरतीब से जो इबारत आ रही है। ठीक है ना, यूहिम वो ये वहम पैदा करती है, हदीस की सनद की जो इबारत है वो ये वहम पैदा करती है कि अन्नहु आला मिम्मा कान अलैही फिल वाकिया, कि बेशक वो मर्तबे में बुलंद है कि जिस मर्तबे में वो हकीकत पर है। हकीकत में वो उस मर्तबे पर नहीं है बल्कि उस मर्तबे में कोई और है, यानी उसका कोई और साथी, लेकिन ये बताना ये चाहता है कि इस मर्तबे में हूं। ठीक है जी, बराह रास्त सुनने वाला मैं हूं। सियाकुल हदीस, हदीस की इबारत, बेसनदिन सनद के साथ, हदीस की जो इबारत है ना सनद के साथ, यू हिम वो ये ख्याल पैदा करती है कि अन्नहु आला मिम्मा कान अलैहि, कि हकीकत में वो जिस मर्तबे पर था ना उस मर्तबे से बुलंद है, फिल वाकई हकीकत में, हकीकत में जिस मर्तबे में वो था वो उससे अपने आप को बुलंद जाहिर करना चाह रहा है जी, वहम पैदा करता है, सोच ही पैदा करता है। मसलन आप तीन रोजाना जो है वो मुझसे 10-10 हदीसें सुनते हैं, और आप में से एक दिन नहीं आया, और जब दूसरे दिन आया तो अपने साथियों से पूछा कि कल कौन सी 10 हदीसें ली हैं, तो 10 हदीसें आपने उनको बता दी। अब ये सोचते हैं कि अगर मैं उस्ताद के नाम के बजाय इनका नाम लूंगा, जिसका मना है कि मेरा मर्तबा थोड़ा नीचे हो जाएगा, नीचे कैसे हो जाएगा कि मेरे और उस्ताद के दरमियान में एक और शख्स आ जाएगा, तो इस वजह से क्या करता है कि उसको हजफ करके कहता है कि जब सारी हदीसें जो उस्ताद ने बयान की हैं, ये भी सारी हदीसें उस्ताद से बयान करते हैं, तो ये 10 हदीसें जो मैं नहीं सुन सका तो मैं अपने साथी से सुनी हैं, लिहाजा उस साथी के नाम को हजफ करके ये 10 हदीसें मंसूब कर देता है कि मैंने यानी उस्ताद ने बयान की, लेकिन ये नहीं कहता मैंने उस्ताद से सुना, कहता बस उस्ताद से ये बात मनकूल है, उस्ताद ने हदीस बयान की, झूठ भी नहीं कहता सच भी नहीं कहता। तदरीसुल इस्नाद, अब इसकी दो किस्में होती हैं, तदरीसुल इस्नाद वो ये है कि रावी अपने उस्ताद को हजफ कर दे और उस्ताद के उस्ताद से रिवायत करे, या फिर ये है कि अपने किसी हम असर साथी से वो रिवायत करता है कि वो हम असर साथी से यानी वो मिला तो हुआ होता है, मुलाकात साबित होती है, लेकिन यह कि उससे वो हदीस उसने सुनी नहीं होती है, अपने किसी हम असर साथी से वो रिवायत बयान कर रहा होता है। इबारत पढ़ते हैं फिर उसकी तरफ आते हैं। तदलीसुल इस्नाद हुआ आई युस्की दर्रावी शेखहु, तदलीसुल इस्नाद यानी सनद के अंदर तदलीस, सनद के अंदर रावी को हजफ करना, वो यूं है आई युस्की दर्रावी, ये कि रावी साकित कर दे, ये कि रावी गिरा दे, शेखहु अपने उस्ताद को, अपने शेख को, व यरवी
अन शेख शेखी ही और अपने शेख के शेख से रिवायत करे। हुआ अयुस्खित रावी शेखहू, तदरीस रिसनात ये है कि रावी हजफ कर दे अपने उस्ताद को। उस्ताद को हजफ करने के बाद फिर क्या करे? व यरवी अन शेख शेखी और अपने उस्ताद के उस्ताद से रिवायत करे। औ अन मुआसरी आखर, या उसके किसी और हम असर से वो रिवायत करे। लकियहु वलम यस्मा मिनहु, लकियहु वो उससे मिला तो हो, वलम यस्मा मिनहु और उससे ये हदीस सुनी ना हो, यानी इसके और उसके दरमियान कोई और रावी है। उसे सुना ना हो। मुआसरहु आखर, मैं बताता हूं, हम असर जी, मुआसरहु लकियहु वो उससे मिला तो हो, वलम यस्मा मिनहु और उसने उससे कुछ ना सुना हो। बिलफ्ज़िन किसी ऐसे लफ्ज से, मुहतमिलुन लिल्तिसाल, बिलफ्ज़िन मुहतमिलुन लिल्तिसाल ऐसे लफ्ज से कि जिसमें सनद के मिले हुए होने का एहतमाल होता है, सनद के मिले हुए होने का शक होता है, किसी ऐसे लफ्ज से मुहतमिलुन के जिसमें एहतमाल होता है लिल्तिसाल सनद के मिले हुए होने का। मिसाल तौर पर किताब के अन या ये किताब का काल, यानी फलां से रिवायत है या फुला ने कहा। अब आप इसको यूं समझिए, तदरीसुल इस्नाद, तदरीस आपने समझ ली ना, तदरीस का माना होता है अंधेरे में रखना, लफ्ज़ का माना है। और कहते हैं तदरीस, कहते हैं कि ऐब को छुपाना। तदरीस ये है कि एक शख्स जो है वो हदीस बयान करे किसी ऐसे शख्स से कि जिसने उस जिससे उसने अहादीस सुनी तो हों, लेकिन जो अहादीस वो दीगर रिवायत कर रहा है, इजाफी बयान कर रहा है, वो उसने उससे नहीं सुनी होती, लेकिन लफ्ज़ ऐसा इस्तेमाल करता है गोया कि उसने उससे सुनी है, क्योंकि इसके और उनके दरमियान कोई और रावी होता है जिसको वो हजफ कर देता है। आगे इसकी दो किस्में हैं, एक है तदरीसुल इस्नाद। तदरीसुल इस्नाद यूं है, जैसे मेरे शेख हैं अब्दुल्ला नासिर रहमानी हाफिज़हुल्लाह, ठीक है, आप सब उनको जानते हैं, बल्कि यहाँ पर आपको पढ़ाते हैं शेख ज़ियाउल हक़ भट्टी साहब, नहीं पढ़ाते, ठीक है। अच्छा, तो अब ऐसा है कि आप थोड़ा यूँ उसको तसव्वुर करें कि जैसे मेरे उस्ताद हैं शेख अब्दुल्ला नासिर रहमानी साहब, और मैं आपको एक हदीस बयान करता हूँ, और मैं कहता हूँ कि ये हदीस मुझे बयान की मेरे उस्ताद ने, तो आप क्या करते हैं? आप कहते हैं कि आपने मिसाल के तौर पर शेख साहब के पास भी पढ़ा हुआ है, मसलन शेख साहब यहाँ पर भी पढ़ाते हैं मिसाल के तौर पर, तो आप क्या करते हैं कि ये हदीस जो है मैं कहता हूँ मुझे शेख साहब ने बयान की, तो आप कहते हैं कि अगर हम इनका नाम लेंगे फिर शेख साहब का नाम लेंगे तो हदीस थोड़ी लंबी हो जाएगी। समझ आ रही है बात? नहीं, बीच में कुछ तबसरे हो रहे, आवाज आ रही है, तो इसलिए मैं पूछ रहा हूँ, तवज्जो है जी। तो आप कहते हैं कि थोड़ी सी सनद लंबी हो जाएगी, हमारे और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान में एक और शख्स आ जाएगा, यानी मैं, तो आप क्या करते हैं? कहते हैं कि ये हदीस हमें शेख अब्दुल्ला नासिर रहमानी साहब ने बयान की ताकि सनद थोड़ी सी मुख्तसर हो। यह भी वजह हो सकती है, या ये भी हो सकता है कि मैं ज़ाइफ हूँ, और आप कहते हैं कि आपने हदीस आगे अपने शागिर्दों को बयान करनी है, आपके शागिर्द कहेंगे अच्छा इनके उस्ताद जो है वो ज़ईफ़ हैं, और फिर आगे हदीस जो है वो जो बयान करने वाले हैं शेख अब्दुल्ला नासिर रहमानी वो ठीक हैं, तो आपकी हदीस आगे कहीं रद्द ना हो जाए, तो आप क्या करते हैं? बीच में से अपने उस्ताद को हजफ कर देते हैं। तो ये क्या हो गई? तदलीसुल इस्नाद। आ रही बात समझ में? ठीक है। या फिर ये है कि आप यहाँ पढ़ते हैं और आपका कोई दोस्त है, मिसाल के तौर पर वो जामे अबी बकर में पढ़ता है, सही है, जामे अबी बकर मारूफ इदारा है आप जानते हैं, तो जामे अबी बकर में पढ़ता है, जामे अबी बकर में एक उस्ताद पढ़ाते हैं। अब ये है कि वो दोस्त आपका हम जमाना है, लेकिन वो आप कहीं पढ़ते हैं वो कहीं और पढ़ता है, आप दोनों आपस में मिलते रहते हैं, तो उसका कोई और उस्ताद है और आपने कभी उसके उस्ताद के पास पढ़ा नहीं है, आपने कभी जामे अबी बकर में दाखिला नहीं लिया, आप क्या करते हैं? आपको आपका वो जामे अबी बकर में पढ़ने वाला साथी वो बताता है कि आज हमें फलां शेख ने फलां हदीस बयान की, तो आप क्या करते हैं?
कि वो जो आपको बयान कर रहा है वो आपका उस्ताद नहीं है, वो आपका हम असर है। आप क्या करते हैं, हम असर मतलब एक ही जमाने के हैं, आप रोजाना मिलते रहते हैं, रोजाना चाय पीते हैं, रोजाना शाम को बैठकर और वक्त जाया करते हैं। तो उसने आपको बयान कर दिया कि फलां ने मुझे हदीस बयान की, तो आप क्या करते हैं बीच में से इसको साइड में करके और कहते हैं कि ये हदीस फलां ने बयान की। आप ये नहीं कहते वो मेरा उस्ताद है, ये कहेंगे तो झूठ हो जाएगा। फिर क्या कहते हैं कि फलां ने हदीस बयान करी। अब ये कि बीच में से उस साथी को आपने हटा दिया और बात की निस्बत उस उस्ताद की तरफ। अभी दोनों में फर्क है, यहाँ पर ये कि आपने अपने उस्ताद को हजफ किया और उस्ताद के उस्ताद से रिवायत की, और दूसरी सूरत में क्या है, आपने अपने साथी को हजफ किया और साथी के उस्ताद से रिवायत की। लेकिन दोनों सूरतों में आप लफ्ज ऐसे इस्तेमाल करते हैं कि जिसमें सुनने का भी एहतमाल है ना सुनने का भी एहतमाल है। जिस फलां ने हदीस बयान की, कोई आपसे ये तो नहीं कहेगा ना कि आपने सुना, आपने नहीं सुना तो आप क्यों बयान कर रहे हैं। अगर कोई बिलफर्द आपसे पूछता है, आप कहा ये मैंने कब कहा, मैंने सुना है, मैंने तो इसे कहा ही नहीं है। तो लफ्ज ऐसा इस्तेमाल करें कि जिसमें सुनने और ना सुनने दोनों का एहतमाल हो, ठीक है। ये दोनों एहतमाल शक को कहते हैं। रावी दोनों सूरतों में हजफ होता है, ये जो तदलीस उल इसनाद है ना, लेकिन फर्क ये होता है कि पहली सूरत में आप अपने उस्ताद को हजफ करके उस्ताद के उस्ताद से रिवायत करते हैं, और दूसरे ये कि आप अपने हम असर साथी को, वो आपका उस्ताद नहीं है, उसने सिर्फ एक हदीस बयान कर दिया आपको, और आप उससे उसको हदफ करके जो रिवायत कर रहे होते हैं तो वो ना तो आपका उस्ताद होता है ना उस्ताद का उस्ताद होता है, वो अजनबी शख्स होता है। मिसाल के तौर पर कहता है कि अन फुलां से रिवायत है, फुलां से ये बात मनकूल है, फुलां से अन का माना होता है से, या ये कहता है काला फुला ने कही। मसलन जामे अबी बकर के उस्ताद हैं आप, शेख अबू उमर के पास में नहीं पढ़ते, नहीं तो आप कहते हैं कि शेख अबू उमर ने फरमाया, या शेख अबू उमर से रिवायत है, शेख अबू उमर ने फरमाया, शेख अबू उमर से रिवायत है, दोनों में इहतमाल मौजूद है, मुमकिन है कि आपने सुना हो या ना सुना हो। और दूसरी है कि तदलीस शुयूख, मशायख को अंधेरे में रखना। इसमें यह होता है कि आप अपने उस्ताद को हजफ नहीं करते, लेकिन अपने उस्ताद का कोई ऐसा नाम जिक्र कर देते हैं, कोई ऐसा वसफ जिक्र कर देते हैं कि जिससे वो मशहूर नहीं है। मसलन मैं आपको पढ़ा रहा हूं, और शायद अगर कोई आप नाम मेरा जानते हो तो मेरा नाम निजामुद्दीन है, तो फिर ये है कि आप कहते हैं कि यार ये तो ज़ईफ रावी है, तो अब जो है ना वो अगर मैं अपने शागिर्दों को आगे हदीस बयान करूंगा तो सब जान जाएंगे कि इसने हदीस फलां से ली है, तो फिर ये कि आप मेरी कुनियत जिक्र कर देते हैं। मसलन मेरे बड़े बेटे का नाम है सुफियान, तो आप कहते हैं हमें अबू सुफियान ने हदीस बयान की, अब ढूंढो कौन है अबू सुफियान, पता ही नहीं है, किसी को पता नहीं है। तो आप अपने उस्ताद को हजफ नहीं करते, लेकिन उसका कोई ऐसा नाम जिक्र कर देते हैं, कोई ऐसा वसफ जिक्र कर देते हैं कि जिसे वो मशहूर है ही नहीं। आई बात समझ में, इसमें आप हजफ नहीं करते लेकिन जिससे वो मशहूर नहीं होता ना उसकी वो चीज जिक्र कर देते हैं कि जिससे वो मशहूर नहीं होता, ठीक है, समझ आया। मसलन मेरे वालिद का नाम है मोहम्मद यूसुफ, तो आप कहते हैं कि हमें हदीस बयान की मोहम्मद यूसुफ के बेटे ने, अब तो जाहरी बात है कोई भी नहीं जानता, ठीक है ना, मेरे वालिद का नाम क्या है, तो सिर्फ आपको मालूम है, और आप सिर्फ इस वजह से कि ये ज़ईफ है, और फिर ये कि आगे लोगों को पता चल जाएगा, या एक और वजह होती है, मसलन आप मुझसे उम्र में बड़े हैं, बुजुर्ग हैं और बुजुर्ग सो रहे हैं, उठाएं सुबह हो गई जी, बुजुर्ग कहते हैं कि ये तो मुझसे उम्र में छोटा है, तो अब ये है ना, अब इसे करते हैं कि मैं किसे बयान, मुझे तो शर्म आएगी, मैं को किसे लोगों को बताऊं, वो कहेंगे अच्छा ये इतना बड़ा इसका शागिर्द इतना छोटा, तो फिर क्या करता है वो उस्ताद के नाम को तब्दील कर देता है ताकि लोग उसको पहचान ना सकें। कभी ये भी होता है उस्ताद उसका एक ही होता है, उस एक ही के पास उसने इल्म हासिल किया होता है, 100, 200, 500 हदीसें सारे उसी उस्ताद से ली होती हैं, फिर बंदा कहता है कि अगर मैं हर मरतबा इनका नाम लूंगा तो लोग कहेंगे कि बस उसका एक ही उस्ताद है, तो हर मरतबा कोई नई चीज कर देता है, मुझे जो ना सिंध में रहने वाले ने हदीस बयान की, मुझे जो ना वो महदुसलफी में पढ़ाने वाले ने हदीस बयान की, कभी कहता है बुरूज में पढ़ाने वाले ने हदीस बयान की,
कभी अबू सुफियान ने बयान किए और कभी मोहम्मद यूसुफ के बेटे ने बयान किए और कभी कोई नाम, कभी कोई चीज। लोग कहेंगे माशाल्लाह इतने सारे उस्ताद है इसके, हालांकि बंदा एक ही है। तो ये क्या है? तदलीस शुयूख। जी मुआसर का माना होता है हम आसर, एक ही जमाना, हम आसर, हम आसर आइन स्वाद वल आसर जिसे है ना जमाना, एक ही हम आसर मतलब हम जमाना। ठीक है, तो हम इसको इंशाल्लाह आगे पढ़ेंगे। कितना थोड़ा सा पढ़ा और टाइम हो गया। सुभानकल्लाहु व बिहम्दिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।